Great. Okay. So once again, good afternoon, everyone. I believe all of you are CAT 2022 aspirants already. Okay. Some of you, okay, before I start, can I see a count of how many of you are writing CAT for the very first time? How many of you are like absolutely fresher who don't have much clue and who just want to do an MBA? So CAT 2022 would be their first attempt. And how many of you are experienced repeaters that you have already written CAT in the past? It did not really work out. And you want to try it again, maybe for the one last time. Okay. Just let me know. Okay. Dipanjan, first attempt. Yatindra's first attempt. Ishan, Yatindra. Okay. I see at least 4 to 5 students who are there as a fresher. Others, what about you? Can I know your profile so that I can connect better? Anil, first time. Sakshi Pathak, first time. Dave, first time. Okay. So we have one who has written CAT in the past. Shreya, okay. Bhardwaj, good. Fair. So I'll say I still believe that most of you are freshers and some of you have written CAT somewhere in the past. Okay, fair. So just hold on to your question and let's begin. Okay, before starting the session, ground rules first. You have any question during any point of time, don't wait. Unmute yourself, raise your hand, and directly question me. Okay, no need to even type in chat. It gets difficult for me to track all the chat messages. Unmute and start speaking up. Okay. Second thing. Keep videos on. Okay, I will only take those questions from the person whom I can see. I don't really want to be talking to walls. So please, please turn on your videos. Third, of course, engage in the session. I would be asking and throwing a lot of important questions at you. And it's important for me to understand your mindset so that I can guide you better. Okay. And of course, have fun. We'll also have some fun games during our session. Okay. Let's begin. First of all, of course, before beginning, many of you may be new to this. So, of course, why should you listen to me? Whether whatever I am going to say, does it really make sense to you? Am I really connected to MBA? Am I really capable enough to sort of guide you or mentor you? So, let me just take 1 minute to introduce myself. Hi, hello, Shubham Pranka here. So, I did my engineering just like many of you back in 2013 from IIT Gandhinagar. I worked for around 2 3 years in some IT jobs. I'm sure many of you would also be working in IT jobs. But then I knew back then, I don't really want to settle myself with some job working for someone else. So that's when I started teaching, or maths is something that I really, really love. And I know this right from my class 10th. So I keep on writing Olympiads, Science Olympiads, NDAC, etc., etc. And this has been my forte. So I think back in 2013, when I graduated, I also started working with time. I wanted to have a flavor. Okay, what is this entire CAT industry all about? I taught there for a couple of years. Then I joined an academy, taught there for a couple of years. In between, I thought, okay, maybe it's time for me to now go for an MBA. I was initially happy with my journey of job, but then of course I was also equally confused like many of you. So I think back during my graduation, when I was about to graduate, when I was in my third year, I had 3 4 options in between me and I was absolutely clueless. Okay, I did not have much clue which option to choose. Okay, and I'm very sure many of you would also be able to resonate with this because these are like those common options that many of us go through. Okay, so let me also write down that what were those confusions in front of me. First was, of course, placement. Kya placement lena chahiye, nahi lena chahiye, I had no clue. Second was, of course, MBA. Not because I wanted to do an MBA, but because everyone else near me was doing an MBA. Also because I belong to an IIT, so many of my batchmates were also writing MS. GRE के एग्जाम दिख रहे थे, दे वर गोइंग टू यूनिवर्सिटीज लाइक टेक्सास, कैलिफोर्निया, कैलटेक, स्टैनफोर्ड एंड वॉट नॉट. ग्रेट ग्रेट बंच ऑफ यूनिवर्सिटीज इन एमएस इन यूएस. मोस्ट ऑफ देम वर ओनली टारगेटिंग यूएस ड्यूरिंग माय टाइम. सम ऑफ द स्टूडेंट्स वर आल्सो राइटिंग गेट का एग्जाम एंड दे वर टारगेटिंग एमटेक. ओके, सो या आई थिंक दीज वर द 4 ऑप्शंस दैट आई आल्सो हैड. एंड आई बिलोंग टू अ वेरी मिडिल क्लास फैमिली. नो वन इन माय फैमिली had written CAT earlier. No one in my family is an engineer, so I was absolutely the first one. Did not have any backup, did not have any mentor or a guide to go to sort of counsel ki yaar kya karna chahiye. I was totally on my own, and hence because I was on my own, I had no clue ki kya karna chahiye. Someone was saying MBA is better, someone was saying MS was better, someone was saying placement le lo, life sorted hai. So what I decided, let's try to hedge my risk, and then I absolutely went all in. I wrote CAT, I wrote GRE, I wrote TOEFL, I wrote GATE, and then I also sit for placement. मुझे उस टाइम पे नहीं पता था कि what is it that I really want to do. So I thought maybe I'll take some couple of years, 1 to 3 years. इसलिए मैं meanwhile job रख लेता हूँ so that I have some stable positioning with me. And in parallel, I'll write all the exams.
मैं कैट भी लिखूंगा, गेट भी लिखूंगा, जीआरई भी लिखूंगा, टॉफल भी लिखूंगा, एंड देन आई विल ट्राई माय हैंड्स ऑन ऑल द ऑप्शंस. जहां पे मुझे सबसे बेस्ट मिल जाता है आई विल प्रोबेबली गो फॉर इट. तो आई थिंक आई रोट जीआरई, आई स्कोर्ड समवेयर अराउंड 323-324. आई डोंट इवन एग्जैक्टली रिमेंबर माय स्कोर. बैक देन वो 340 का पेपर होता था, समवेयर अराउंड 325-326 के आसपास स्कोर था. टॉफल फिर मैंने लिखा, इट वॉज आई थिंक 120 पे होता था उस टाइम पे टॉफल. सो आई स्कोर अराउंड 109-110. ठीक है, I applied to a few universities, but then of course the first thing was ki yaar course काफी महंगे होते हैं, right? When you try to go to US, it costed what? I think 70-80-90 lakhs types का अच्छे. If you try target good universities, it typically takes you 70-80 lakhs. So I was not sure whether I really want to take that sort of loan and then go for MS. So I was like, man, let's hold on. Let's at least give 1 or 2 years of experience, figure out, talk to more people, and then understand what is it that I really want to do. Hence. MS को मैंने पेपर देके रख लिया, sort of applied, but then I waited कि यार let's see whether is it something that I really really want to do or not. Then in parallel मैंने gate दिया, gate में then I figured कि यार अगर तुमको IIT बॉम्बे IIT दिल्ली से जाके M.Tech करना है तभी सेंस बनेगा, else it did not make much of a sense to me because मेरे पास already IIT का tech था, तो incremental value मेरे पास बहुत ही कम थी. And I knew कि यार IIT बॉम्बे दिल्ली करने के लिए you have to have an all India rank of 150-200-300 में तुम्हारी रैंक आनी चाहिए, वरना इट्स वेरी डिफिकल्ट टू सॉर्ट ऑफ गेट ए कॉल. तो M.Tech भी मैंने वहां पे ड्रॉप किया. प्लस आई वाज नॉट वेरी श्योर बिकॉज आई वाज एन इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, बट देन आई वर्कड इनटू सम कोडिंग लाइन. सो आई वाज नॉट वेरी श्योर कि मुझे इलेक्ट्रिकल में हायर स्टडीज करनी भी है नहीं भी करनी. एंड देन इंडियन इकोसिस्टम में अपॉर्चुनिटीज वॉज ऑल्सो लिमिटेड इफ यू टॉक अबाउट स्पेसिफिक ब्रांचेस ऑफ इलेक्ट्रिकल और केमिकल. सो आई वाज लाइक ठीक है, M.Tech शायद मुझे नहीं करना. सो आई वाज एटलीस्ट हैप्पी कि नाउ आई नो कि मुझे M.Tech तो नहीं करना है, विच मीन्स ईदर इट हैज टू बी MBA और इट हैज टू बी MS. एंड आई न्यू फॉर श्योर कि मुझे हायर स्टडीज तो करनी है. बाय बिकॉज आई वॉज लाइक वेरी क्लियर, इतना मुझे पता था कि इफ आई डोंट हैव अ सेकंड डिग्री एंड इफ आई एम स्टेइंग इन इंडिया इट्स गोइंग टू बी डिफिकल्ट फॉर मी. आई विल बी एबल टू रीच टू अ ट्रेजेक्ट्री वेर आई विल बी अर्निंग गुड, बट देन उसको अगर मुझे क्रॉस करना है, इफ आई रियली वॉन्ट टू बी एट अ CXO पोजिशन मेकिंग डिसीजन एंड देन अर्निंग रियली हैंडसम सैलरी, मुझे सेकंड डिग्री की जरूरत आज नहीं पड़ेगी बट 4-5 साल बाद जाके पड़ेगी. एंड दैट्स व्हेन आई डिसाइडेड मुझे सेकंड डिग्री चाहिए. इट कैन बी इधर MS और MBA, दोनों रिस्पेक्टेबल है. MS में मुझे चैलेंज ये लग रहा था कि यार वापस इंडिया आके पता नहीं इतना मेरे को अच्छा पैकेज मिलेगा नहीं मिलेगा, अच्छी अपॉर्चुनिटीज मिलेगी नहीं मिलेगी. US में यस MS डिग्री का अच्छा वैल्यू, बट इंडिया में उस टाइम पे इतना नहीं था बैक इन 2013. सो दैट्स व्हेन आई डिसाइडेड चलो ठीक है MBA भी ट्राई कर लेते हैं. दैट्स व्हेन आई स्टार्टेड राइटिंग कैट एटसेट्रा एटसेट्रा, एंड इट वाज अ लॉन्ग जर्नी, 2-3 साल जर्नी चली. एंड फाइनली कैट 2015 वाज द टाइम आई वाज एबल टू स्कोर डिसेंट परसेंटाइल. फिर मेरा इंटरव्यूज हुए, थोड़े से डिफिकल्ट मोड थे एंड इंटरव्यूज भी क्रैक हुए. एंड देन आई फाइनली was like very happy. मेरा था कि अगर मुझे MBA करना है it has to be from top B school. Why? Because मेरा past education अच्छा था. So अगर मैं कोई non-IIM join करता I don't think I would be doing justice to me, क्योंकि मेरा already उस time पे job सब कुछ काफी stable था. And that's why I decided कि यार ठीक है probably CAT लिखते हैं. I am ABCL से मिला तो मैं जाऊँगा, वरना ठीक है I'll probably continue my job and then look out for a degree of PhD or maybe MS later on. So that's when I wrote CAT. And then but then in between I think I had enough experience. So the thing that really worked for me in my favor in CAT 15 was mera experience acha ho gaya tha. I have been teaching in time, so I know ki quant and LRD is like my forte, wo to main matlab kar lunga, sirf mocks dene hai chakka chakka. And that's when and that really helped me because I was so touched with the subject. I was teaching students, and when you were teaching students you of course have to prepare, so I was pretty much prepared for it, and isliye I scored well. I'm happy about it, did my MBA, happy about it. But that's when I decided यार कैट इज समथिंग दैट इज रियली माय पैशन. सो दैट्स व्हेन आई डिसाइडेड चलो ठीक है यार नाउ वी हैव टू स्टार्ट समथिंग ऑफ आवर ओन. एंड दैट्स व्हेन वी स्टार्ट प्रेपजोन विद द सोल ऑब्जेक्टिव कि ठीक है देयर आर सर्टेन पेन पॉइंट्स दैट आई एज अ स्टूडेंट फेल्ट. आई वाज क्लूलेस, आई डिड नॉट हैव एनी पर्सन टू सॉर्ट ऑफ गो टू, कोई मेंटर नहीं था. एंड ये सारी चैलेंजेस मुझे फेस हुई. देयर वाज नो पर्सनलाइज्ड मेंटर. आई ऑल्सो जॉइंड आई थिंक टाइम एंड देन आई सॉर्ट ऑफ रिग्रेट दैट पर्टिकुलर डिसीजन, क्योंकि काफी हैवी इन्वेस्ट किया था मैंने उस टाइम पे. यू डोंट रियली हैव दैट सॉर्ट ऑफ गुड डीप पॉकेट्स. तो सब कुछ वो किया था एंड मुझे रियलाइज हुआ कि यार बहुत सारे पेन पॉइंट्स हैं. दैट्स व्हेन आई डिसाइडेड प्रेपजोन सो दैट वी कैन सॉर्ट ऑफ हेल्प स्टूडेंट्स टू नॉट फेस दोज इश्यूज दैट वी गाइस फेस्ड. ठीक है, एंड इसीलिए दैट्स माई प्रोफाइल. एंड आई एम श्योर एटलीस्ट सम ऑफ यू वुड बी एबल टू रेजोनेट विद मी. जो फर्स्ट फ्रेशर्स में है, क्लू नहीं है, पीपल हु आर वर्किंग, हाउ डू वी मैनेज ऑल दीज क्वेश्चंस, राइट? वो सब क्योंकि मैंने भी फेस किया था. ओके, सो दैट्स enough about me, let's move on to today's agenda. But before we start, let me break the ice and let me see how many smart and sharp students
डू वी हैव हियर, बिकॉज आई एम वेरी श्योर सबको कैट करना है, सबका टारगेट अच्छा कॉलेज है. सो लेट्स सी हाउ मेनी ऑफ यू आर रियली इन दैट मूड और शेप राइट नाउ. सो हियर इज अ क्वेश्चन इन फ्रंट ऑफ यू. द क्वेश्चन इज वॉट इज द मैक्सिमम नंबर ऑफ रन अ सिंगल प्लेयर कैन स्कोर इन एन ओडीआई assuming there are no extras, which means koi leg by nahi hai, koi 22 run nahi, koi white ball nahi, koi no ball nahi hai, and every fielder is equally intelligent. Okay, so I'll give you 1 minute, think through it and unmute, maybe chat mein dal do apne answers or maybe unmute and speak up. Okay. And I want everyone, I think we have 23 students here. I want everyone to at least attempt it. Nahi kar rahe, it's going to be your loss. Trust me, CAT karna hai toh, at least start attempting questions. Mridul says 36. Mridul, are you sure? Ek single person 36 runs hi bana sakta hai? 50 over ka match hota hai. ODI is a 50 over match. I'm not talking about a single over. Main 50 over ki baat kar raha hun. Good. We have some answers. 1650, 1555. Okay. Someone said 1800. Okay. Others? 1555 again. Okay. I'll just put all the answers that I'm getting here. Okay. Just a minute. Okay. Cool. Okay, my pen tablet is not working. Okay, cool. So answers are 1555. Someone is saying 1800. Someone is saying 1650. Can I have any other answers? Someone is Dipanjan, you are changing your answer. You have already told 1650 as your answer. Someone is saying 1553. Someone is saying 2. Come on. Someone is saying 300, Nishtha. Okay. Okay. Let's do one thing. Let me try to ask. Nishtha, can you please unmute yourself and speak up? 300, kaise aa raha tumhara answer? No changing of answers, Koena. I had your answer. So I'll not allow you to change your answers. Okay. Mridul, can you unmute and speak up? Tumhara answer kaise aaya 1555? Sir, five balls pe wo sixes marega, last ball pe wo strike rotate karne ke liye one run lega. Okay. Fir aise 14 balls ke liye chalega, lekin last over ab wo khel raha hai to usko strike rotate karne ki zarurat nahi hai, to wo all six balls pe six marega. Yaar, very good Mridul, bahut hi acha socha. Isme sirf ek catch hai. Last ball pe wo single hi kyun lega? ये बताओ सर, क्योंकि फील्डर्स इंटेलिजेंट है. नहीं तो वो वाई सिंगल, मतलब व्हाट इज दैट मैक्सिमम रन दैट अ पर्सन कैन रन अगर उसको स्ट्राइक रोटेट करना है तो? 5 रन्स. बट फील्डर्स इंटेलिजेंट है, 5 रन दौड़ेगा तो फील्डर बॉल को उठा के बाउंड्री पे डाल देगा, राइट? एंड वो 4 हो जाएगा. सर तो फिर 135 में 5 आप नहीं बोले तो 1 या फिर 3 तो मैक्सिमम. मैक्सिमम करना है तो कितना होगा? 3, राइट? प्रिसाइसली. तो आई थिंक तुम्हारा थॉट प्रोसेस सही था, इट जस्ट लास्ट में थोड़ा सा कैच था. द करेक्ट आंसर इज 1653. ओके, एंड द वे यू एसेंशियली गेट इट इज कि यार हर ओवर में 5 बॉल पे 5 छक्के लगेंगे, ठीक है? सो 30, लास्ट बॉल पे 3 रन आएंगे बिकॉज यू हैव टू मैक्सिमाइज द टोटल नंबर ऑफ रन्स. सो इट हैज टू बी 33 रन्स इन एन ओवर फॉर 49 ओवर्स, एंड इन द लास्ट ओवर इट हैज टू बी 36. People who are saying 1650, what mistake you guys have done is, from the last over maybe 33 score kiya hai, but because you have to maximize the scores, so it has to be 36. You just solve it, you will get answer as 1653. Okay? Clear? Next thing, CAT mein agar is type of question hota hai, tumko speed karni hai, how do you make your calculation faster? So you don't have to multiply 33 into 49. You have to be slightly more intelligent, and what you have to do is, see, this is nothing but 33 into 50 plus 3. Ye samajh aaya? So what I'm doing is, I'm breaking 36 into two parts, 33 plus 3.
एक 33 फर्स्ट वाले के साथ चले जाएगा एंड इट विल बी 33 इनटू 50 प्लस 3. नाउ 33 इनटू 50 इज लाइक वेरी वेरी इजी फॉर मी टू डू, राइट? मैं बहुत ही सिंपल ओरली कर सकता हूं एंड आई विल जस्ट ऐड प्लस 3. सो 36 इनटू 50 इज व्हाट? 30 इनटू 50 व्हिच इज 1500 प्लस 50 इनटू 3 व्हिच इज 150. 1500 प्लस 150 इज 1650 प्लus 3, it has to be 1653. So again, an example on how do you solve questions faster? How do you simplify your calculation in CAT? So this was the point that I really wanted to bring. Pehla cheez, you have to really open up your mind, think about all the different possibilities that are possible. And second thing, do your calculation faster. Everyone clear? No. This is not a CAT question. Of course, CAT aisa question nahi poochta. This is just an example to let you think. Okay. Any question? Is everyone on the same page? Sabko ye samajh aaya? Can we move on to some another exercise? Batao chat mein yes, no. Good. Yes. Fair. Let's move on. Another question. Before abhi tak hamara agenda start nahi hua. I know it, but it's very important for me to make sure that you guys are in that shape. कि तुम लोग सोच पा रहे हो, ठीक है? सो ये एक्सरसाइज क्या है? मैंने नीचे 9 नंबर्स लिखे हैं, राइट? 1116. सो एसेंशियली यू हैव टू यूज एनी मैथमेटिकल ऑपरेटर, कुछ भी ले लो, प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड फैक्टोरियल स्क्वायर क्यूब एनीथिंग दैट यू वांट. ओके, तो तुमको 111 को मिला के 6 बनाना है. ओके, दिस इज वॉट यू हैव टू डू. नाउ यूज एनी मैथमेटिकल ऑपरेटर एंड स्टार्ट जगलिंग. आई विल गिव यू 2 मिनट्स, यू शुड बी एबल टू कंप्लीट ऑल द 9 ऑप्शंस. इन क्वेश्चन में अगर डाउट है तो प्लीज आस्क मी राइट नाउ. से फॉर एग्जाम्पल, एक में एग्जाम्पल दे देता हूं. 2 2 2 को 6 बनाना है तो क्या करना है? यू जस्ट हैव टू ऐड प्लस साइन हियर, राइट? 2 + 2 + 2 इज इक्वल टू 6. सो नाउ दिस इक्वेशन होल्ड्स ट्रू. ये वाला क्वेश्चन हो गया, राइट? सिमिलरली तुमको कोई मैथमेटिकल ऑपरेटर लगाना है हर इक्वेशन में सच दैट द फाइनल आंसर इज 6. ओके, अगेन ये कैट का नहीं है लेवल, बट इट्स इंपॉर्टेंट फॉर यू टू थिंक. And everyone can do it, right? Everyone, whether you're an engineer or you're not an engineer, does not matter at this moment. Everyone can do it. By the way, the first step towards really cracking CAT and having a higher percentile is you should be in absolute love with the subject. Whatever that we are doing here, you should really love it. Yaar, tumko agar aisa moment ho gaya na ki tum free ho and you want to do some quant questions, if we have reached that level, ट्रस्ट मी कैट बहुत इजीली निकल जाएगा, राइट? सो लेट्स स्टार्ट. क्वेश्चन नंबर 1116 कैसे बनेगा बताओ? एनीवन, जस्ट अनम्यूट एंड स्पीक अप. इट्स 3 टाइम्स 1 आर एडेड टू ईच अदर, देन द सम इज फैक्टोरियल. वेरी गुड ईशान, एब्सोल्युटली ग्रेट. So it's basically 1 + 1 + 1 = 3, and you know 3 factorial is 6. Is there anyone who does not know what is factorial? Any student? Isko factorial nahi pata? Sabko pata hai factorial kya hota hai? Okay, fantastic. Second maine already kar liya hai. Third batao. Third is an easy one. Anyone? 3 × 3 − 3. Absolutely. 3 into 3 is 9, 9 minus 3 is 6. And I hope you guys know BODMAS, right? We follow BODMAS when we try to solve an inequality, which means multiplication pehle hoga, fir addition or subtraction hoga. Okay? Great. Next question, 4, 4, 4. Root 4 + √4 + √4. Koena, absolutely great. It's brilliant. √4 + √4 + √4. Very good. Next question is easy. 5, 5, 5. Anyone? 5 − 5 + 5 = 5. Okay, 5 / 5 = 1. 1 + 5 = 6. Absolutely great. ये तो easy है. 6 + 6 − 6, right? 7 का बताओ. 7 − 7 / 7. 7 − 7 / 7, 7 / 7 = 1, 7 − 1 = 6. Absolutely great.
अब बताओ, नाउ कम्स द मेजर क्वेश्चन. 888 नो वन. थिंक यार, क्यूब रूट ऑफ 8 प्लस क्यूब रूट ऑफ 8 प्लस क्यूब रूट ऑफ 8. शकुर एब्सोल्युटली ग्रेट कि क्यूब रूट से हो जाएगा. एनी अदर वे विदाउट यूजिंग क्यूब रूट? ओके सी, 8 माइनस 2 इज 6. दैट कुड बी वन ऑफ द हिंट. सो ऑफकोर्स ईदर यू डू क्यूब रूट ऑफ 8 विच इज 2 प्लस 2 प्लस 2, और वॉट यू डू इज 8 माइनस, you do 8 plus 8 here, you have 16. Now you have to make 2 from 16. So what you do is, you take root one time, under root of 16 will be 4, then you take root another time, right? So under root of 16 will be 2, so 8 minus 2 will be 6. Okay, last one, 999. Root 9 into root 9 minus root 9. Fair, because you have already done it for 3, you just have to make 9 equivalent to 3, you just take root on both the sides, so it has to be root 9, into root 9 minus root 9. Absolutely great. Good. So I hope everyone is now active and is focused into this session now. So let's begin today's agenda. Okay. So before I move on, I've just tried to collate some of the questions that I've received, okay, which will be answered in the subsequent part of this session. Okay. These are the common queries that I receive. First, is my profile good enough to crack CAT? मुझे करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, 10th इतना है, 12th इतना है, होगा नहीं होगा, etc. etc. A lot of students ask this question, right? And they actually waste time. ये लोग ये start होता है दिसंबर से till June, till July. I see people really, really worrying about their profile. Okay. Second, people have this myth कि CAT is only for engineering, only for engineer students. Other non-engineer students from commerce or from arts will not be able to do it क्योंकि CAT में quant और LADA बहुत difficult आता है, which includes maths, और engineer का maths बहुत अच्छा होता है. Again, a myth. Okay. Then how do I improve on a particular section, VRC, quant, LADA? Then क्या मुझे coaching की जरूरत है या मुझे सिर्फ एक personal mentor चाहिए? अगर coaching चाहिए, कौन सी coaching join करनी चाहिए? There are n number of other options. मैं Google करूँगा, I'll get top 3, 4, 5 coaching, but are they really top? Or do they just have deep pockets ki wo search engine optimization mein paisa laga rahe hain, and hence their name comes on the top. Okay. Then what kind of questions are commonly asked in CAT? It's very important. Kya hota hai? Students start karte hain preparation. They will take any books, say Arun Sharma, Nishit Sinha, or maybe Arihant. There are 3 to 4 books already available. Google karte ho to wahi books top mein aati. But is that book good enough? Ye cheez bachcho ko pata chalti when they start taking mocks. Bachcha start karta hai right from December. जून तक पढ़ता है पढ़ता है पढ़ता है फ्रॉम दीज बुक्स एंड देन वंस ही स्टार्ट टेकिंग मॉक्स ही इज लाइक एब्सोल्युटली शैटर्ड. क्या क्या हुआ, मैंने मॉक दिया, आई जस्ट स्कोर्ड 50% 60% 70% कैट में, माय टारगेट इज 97 98 99% बट दिस इज व्हाट इज माय करंट लेवल, आई हैव ऑलरेडी वेस्टेड माय 6-7 मंथ्स, व्हाट टू डू नेक्स्ट. ओके, देन कैट में कितना स्कोर आना चाहिए, कितनी परसेंटाइल लेने के लिए? ऑफ कोर्स अ वेरी वैलिड एंड अ गुड क्वेश्चन टू आस्क एंड यू शुड ऑफ कोर्स नो बिफोर इवन स्टार्टिंग. Then some common questions. I'm a working professional. Din bhar mera office chalta hai. How do I manage time? Mera raat mein bhi kaam hai, subah bhi kaam hai. Actually, I'm working all the day. So how do I manage? Kya schedule mein follow kar sakta hoon? Etc. etc. Then another important question. Mocks kab deni chahiye? Should I start taking mocks right now or should I wait for my syllabus to get over then start taking mocks, or should I keep both the things in parallel and follow it? These are some of the common questions. By the way, do these questions resonate with your concerns? At least tell me yes, no in chat box. Kya yahi questions the tumhare bhi majorly? Or do you have any other question which you also want me to answer? I have tried, basis my interaction with a lot of experience, kya ye question bahut hi common question hai jo almost sabko rehta hai. Right? Fair. So maybe what I'll do, I'll try to answer at least some of the questions right now and some of the other questions I'll park it towards the end of the session. Okay. How many hours of preparation is required daily to crack CAT? Okay. I'll also come to this particular question, Yatindra. Sir, can an average student crack CAT? Shreya, it's same as question number 2. I'm not an engineer. I'm an average student. Can I still crack CAT or not? Okay. Fair. So first thing, is my profile good enough? See, what do you mean by profile?
let me tell you very frankly that what are those parameters that actually go to fetch a good CAD percentile, right? Say, for example, ye tumhara CAD, right? There are different factors that go into it. Yahan se tumhara aata hai output mein B school call, right? This is your call. After call, you have a GDP, I think, right? Okay, maybe I'll make this slightly more fair. Okay, so basically, this is your CAD ka exam. Okay, and different parameters are considered. Okay, then essentially you get a B school call. You essentially get a B school call. Okay, then you start. Then finally, you get a convert. Okay, a B school convert is the final admission. Okay. ये टिपिकल प्रोसेस होता है. तुम तैयारी करते हो, ठीक है, कैट के लिए अच्छी परसेंटाइल लाते हो, फिर कॉल आता है, कॉल आने के बाद तुम इंटरव्यू की तैयारी करते हो, एंड देन फाइनली एक कन्वर्जन होता है, राइट? सो सी, डिफरेंट पैरामीटर्स दैट एक्चुअली गो टू कैट इज व्हाट, ये समझना बहुत जरूरी है ताकि ये वाला क्वेश्चन तुम दोबारा नहीं पूछो. इट्स व्हाट, इट्स 10th, इट्स 12th, इट्स ग्रेजुएशन का स्कोर, ओके, इट्स कितना वर्क है. कैन ऑल ऑफ यू प्लीज गो ऑन म्यूट, देयर इज सम नॉइस दैट्स कमिंग. देन इट इज व्हाट, बताओ और क्या क्या होता है. कैटेगरी, जेंडर, राइट? कुछ अगर तुम्हारे पास डाइवर्सिटी का फैक्टर है, इफ यू आर से नॉन इंजीनियर, यू ऑल्सो गेट सम पॉइंट्स, ओके, इफ यू आर ए नॉन इंजीनियर, राइट? सो सी, कैटेगरी, इफ यू आर इन ओबीसी और एसटी और एससी, उसका कुछ कोटा होता है ऑलरेडी, राइट? एंड इज दिस समथिंग दैट यू कैन चेंज एट दिस मोमेंट? ऑफ कोर्स नॉट. जेंडर, इधर यू आर ए मेल और ए फीमेल, राइट? इफ यू आर ए फीमेल, देयर इज सम एक्स्ट्रा जेंडर डाइवर्सिटी पॉइंट्स दैट यू गेट, ओके, इन कैलकुलेटिंग योर फाइनल कंपोजिट स्कोर. ओके, इफ यू आर अ नॉन इंजीनियर, वेदर यू आर फ्रॉम आर्ट्स और यू आर फ्रॉम कॉमर्स, यू ऑल्सो गेट सम ब्राउनी पॉइंट्स. देयर इज सम नॉइस कमिंग, कैन you please go on mute, Dave. Okay, thank you. So yeah, then it is gender diversity. मैंने cover कर लिया. Next मैंने क्या बोला कि engineer हो या non engineer हो, इसके भी कुछ points होते हैं. Non engineers are slightly given a weightage, right? But again, see, these are the things that you will either get or you will not get. It's like a binary thing. Either you will get one or zero. So, and these are the factors that you do not have absolutely any control on. अगर मैं बोलूँगा तुम अपना category जाके बदल नहीं दोगे, right? Which means I'm just trying to make this knowledge to everyone कि यार अगर तुम्हारे पास category है, which means तुम्हारा कुछ composite score है, तुम्हारे पास थोड़ी सी advantage है as compared to a general engineer male, okay? क्योंकि उनका percentile जितना चाहिए रहेगा, तुमको maybe थोड़ा सा 3-4 percentile कम पे भी call आ जाएगी, सिर्फ call आएगी, right? Conversion में कोई guarantee नहीं, सिर्फ तुम्हारी call आ जाएगी थोड़ी सी कम percentile पे, ठीक है? So first thing, इसके ऊपर बहुत discussions करते हैं, बहुत लोग करते हैं कि this is unfair, this is fair. या डिसाइड कर लो, या तो तुमको कैट की तैयारी करनी है या तुमको डिबेट की तैयारी करनी है, राइट? ये फैक्टर्स आर नॉट इन आवर हैंड, सो लेट्स नॉट एट ऑल डिस्कस ऑन इट. एंड पीपल हु बिलोंग टू दीज कैटेगरीज, यू हैव सम एज, राइट? विच इज ऑल्सो फाइन. बाय द वे, आई एम जनरल, आई एम एन इंजीनियर एंड आई एम एन मेल, ठीक है? ऑफकोर्स, तो मैं, बहुत लोग होते हैं जो इंजीनियर्स होते हैं, मेल्स होते हैं, फिर और जनरल कैटेगरी होते हैं, वो लोग बहुत निकालते हैं. वाई? बिकॉज इसका कुछ वेटेज है, बट देन मेजोरिटी ऑफ द स्टूडेंट्स के पास ये फायदा नहीं रहता, विच इज एब्सोल्युटली फाइन. ऐसा नहीं कि तुम लोग कोई डिसएडवांटेज में हो, ठीक है? अनदर थिंग, 10th का जो भी तुम्हारा स्कोर आया, इसका कुछ वेटेज रहता है, 12th का वेटेज रहता है, ग्रेजुएशन का वेटेज रहता है, बट देन अगेन, दिस इज कैंपस स्पेसिफिक, सारे कैंपस नहीं करते. फॉर एग्जाम्पल, फॉर कैट 2020, IIM Calcutta has removed any weightage on graduation score, which means whether you are a 5-pointer or you are a 9-pointer, you are at the same level for me as I am Calcutta College. Okay, so again, these are B school specific. Ideally, kuch weightage hota hai. But having said that, I have seen students who have what? Ideally, agar tumhara 70% plus hai, you are in a decent shape. Of course, agar tumhara 8-8-8-8 hai, toh tumhara profile already kaafi achha. 8-8-8 is a decent profile to be in. 9-9-9 hai, toh of course, it's absolutely fantastic. Okay, but again, the point is, these are the things that is again, not in your control. But at least for the students who are still in their third year, fourth year, graduation pe focus acche se kar lo, because your graduation ka CGPA does count in the final composite score. And for the students who are already working, who have already completed their graduation, see, again, this is something that we can't really cry upon. Ye ho chuka hai aur ye hamare haath mein bhi nahi hai. Next thing is work experience. There are some B schools who give some weightage to
वर्क एक्सपीरियंस स्टूडेंट्स, राइट? कुछ पॉइंट्स देते हैं जिनके पास वर्क एक्स होता है, बट हैविंग सेड दैट, इन माय बैच ऑफ आई एम कैलकुलेट, आई थिंक 60% ऑफ द स्टूडेंट्स आर फ्रेशर. तो ऐसा नहीं है कि फ्रेशर्स नहीं आते. एंड द रीजन व्हाई एनी आई एम बॉडी गिव्स एनी वेटेज टू वर्क एक्सपीरियंस इज बिकॉज आइडियली तुम लोग फ्रेशर हो, तुम्हारे पास टाइम ज्यादा होता है टू सॉर्ट ऑफ प्रिपेयर वर्सेस वर्क एक्सपीरियंस गाइज, दे हैव टू वर्क फॉर 10 hours, 9 hours, 8 hours, एंड देन दे गेट स्लाइटली लेस टाइम. सो जस्ट टू सॉर्ट ऑफ नॉर्मलाइज, दे गिव सम एक्स्ट्रा वेटेज टू वर्क एक्सपीरियंस. ऐसा नहीं है, बट हैविंग सेड दैट, इट इज ऑलवेज एडवांटेजियस टू राइट एंड टू क्रैक कैट डायरेक्टली आफ्टर योर ग्रेजुएशन. वाई? बिकॉज शी जस्ट ट्राई टू कंपेयर लाइक यू नो फाइनेंशियली इन टर्म्स ऑफ नंबर्स. तुम्हारा ग्रेजुएशन हो गया, तुम्हारा ग्रेजुएशन नहीं हो, राइट? एंड देर इज स्टूडेंट ए जिसने MBA डायरेक्टली ग्रेजुएशन की बात कर लिया, देर इज स्टूडेंट बी जिसने 2-3 साल वर्क एक्स किया फिर अपना उसने जाके MBA किया. इसके इससे क्या लॉस है? तो पहला थिंग ऑफकोर्स थोड़ी सी एज बढ़ गई, तुम्हारी लाइफ इज लिमिटेड, यू हैव एक्चुअली वेस्टेड अ फ्यू ईयर्स. सेकेंड थिंग इज आफ्टर MBA, वेदर यू आर अ फ्रेशर और यू आर वर्किंग, यू विल एसेंशियली स्टार्ट फ्रॉम सिमिलर पोजिशंस इन डिफरेंट रोल्स लाइक कंसल्टिंग, फाइनेंस, जनरल मैनेजमेंट, मार्केटिंग. इनफैक्ट प्रेफर फ्रेशर्स, राइट? देर आर सम रोल्स लाइक प्रोडक्ट मैनेजमेंट जिसमें थोड़ा सा वर्क एक्सपीरियंस की जरूरत होती है. ठीक है, इज दिस क्लियर? सो द पॉइंट इज, व्हाई डू यू वांट टू वेट योर इनिशियल 2-3 years बाय अर्निंग व्हाट 5-6-7-8-10-12 lakh व्हेन यू कैन एक्चुअली वर्क वेल, गेट इनटू अ गुड कॉलेज एंड स्टार्ट अर्निंग हैंडसम सैलरीज. अब कितना पे करती है वी स्कूल, मैं उस पर भी आऊंगा. आई हैव एक्चुअली पुट वन स्लाइड विद नंबर्स ऑन इट सो दैट यू गेट सम आइडिया. बट ऑफकोर्स After MBA, your placement and your salary and your stats and your career and your status quo, everything is much, much higher than what it is before MBA. That is one of the reasons why, at least India, MBA is like absolutely in much demand. Okay? So this was my answer to, is my profile good enough? The point is, ye jo sare parameters hai na, you don't have even a penny of control on any of the parameters. So if you are someone still bothering about is my profile good enough, guys, you are absolutely out of the cat race because you are just wasting your time. Bahut log kehte hain, should I do certification? Main certification karu, etc. In sab ka cat ke call mein kuch lena dena nahi. Internship ka koi lena dena nahi. So you don't have to waste your time in those things. Rather than that, focus on cat. Try to have a higher percentile because sabse zyada weightage ek B school call mein hota hai. Is your CAT percentile. The higher it is, the higher and the more the number of calls that you would get. Okay? So, ye tha CAT ka. Once you have a B-school call, then jo final conversion hota hai, usme majority of the weightage hota hai tumhara GDPI ka, which essentially means if you are someone who has scores in 98.5 and if there is a student who has scores in 99.9 and let's say both of them have received a call from say, I am Calcutta. Hoga nahi, but let's say इनको आई एम कैलकटा या फिर आई एम इंदौर से तो हो ही सकता है. सो अगर इनको आई एम इंदौर से कॉल आया, ठीक है, बोथ ऑफ दी स्टूडेंट्स, दे बोथ हैव एग्जैक्टली सिमिलर चांसेस ऑफ कन्वर्टिंग ए बी स्कूल. ठीक है, इनफैक्ट देर आर सो मेनी स्टूडेंट्स इन आर एक्सपीरियंस इन द लास्ट 3-5 years, 100% वाले बच्चे भी रह गए, दे कुड नॉट कन्वर्ट ए बी सी एल क्योंकि वो बहुत कॉन्फिडेंस हो जाता है, बहुत ओवर कॉन्फिडेंस हो जाता है कि यार परसेंटाइल आ गया तो कन्वर्जन हो जाएगा. एंड दिस इज अ मिथ, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है. तुम्हारी परसेंटाइल से तुम्हारा कन्वर्जन का कुछ लेना देना नहीं है. तुम्हारा जीडीपी कितना अच्छा जाता है उसी पे तुम्हारा फाइनल कन्वर्जन एक्चुअली डिपेंड्स. ओके, सो फर्स्ट थिंग एंड द प्राइम थिंग फॉर ऑल द कैट एस्पिरेंट शुड बी यार परसेंटेज ज्यादा ले आओ. सबसे ज्यादा वेटेज उसी का ही है. अभी इंटरव्यू की तैयारी बिल्कुल नहीं सोचनी, ठीक है? कैट हो जाएगा नवंबर पे, देन यू गेट एम्पल अमाउंट ऑफ टाइम. योर इंटरव्यू स्टार्ट्स फ्रॉम फरवरी ऑनवर्ड्स, टिपिकली फ्रॉम फरवरी. एसपीजेन स्टार्ट्स फ्रॉम जनवरी एंड, but yes, typically most of the B schools start their process from February. 2-3 months milte hain, which is more than enough to prepare for any GDPI. Okay, to pehle taiyari karne ki iski need nahi hoti. So I've covered first question. Second question, I'm not an engineer, can I still crack CAT? Maine already bata diya, if you're not an engineer, you in fact have higher chances of cracking CAT because your cutoff scores will be slightly lower than someone who is an engineer. Okay, plus I can give you some example. We had one student, Kruti Jain. इसका टेस्टिमोनियल भी आई थिंक वेबसाइट पे अवेलेबल है. वेबसाइट इज myprepzone.com. शी वाज अ निफ्ट स्टूडेंट. पहले उसने आर्ट्स किया, शी डिड हर बीए, देन बीए फ्रॉम निफ्ट. वो निफ्ट में गई थी, वहां से उसने नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ फैशन टेक्नोलॉजी, वहां से उसने अपना पूरा ग्रेजुएशन कंप्लीट किया. नॉट एट ऑल इनटू मैथ्स एंड शी वाज फ्रॉम माय ओन प्लेस, सो आई नो हर लाइक प्रीटी वेल. शी वाज एब्सोल्युटली नॉट ग्रेट विद मैथ्स, ठीक है, इंग्लिश भी डिसेंट था, but then arts ke student thi, but she has actually worked really, really hard. I have seen her working absolutely hard for the entire year.
she scored around 99th percentile and she's currently sitting at IIM Bangalore. Okay, she converted both IIM Bangalore as well as IIM Calcutta. Okay, her score was also quite average, 88 type style scores. Okay, so just an example to sort of boost you up. Even if you are not an engineer, there are students who have done it with mediocre level of quant. Okay, how do I improve VRC quant LRDI? I'll park onto this question for now and I'll try to answer it towards the end of the session. Do I need a coaching or just a mentor? I will cover this subsequently. What kind of questions will cover it? How much should I score for XX percentile? We will cover it. I'm a working professional. My office is hectic. How do I manage time? Okay. I'll just give you my story and then I'll let it absorb by everyone. And then I'll try to answer it towards it. So guys, when I was writing CAD back in 2015, I was working with Delhivery. It is basically one of the logistic company. I'm sure. Hamare hum log Myntra se order karte hain, Amazon se order karte hain. We get a lot of parcels from different courier companies like Blue Dart, Delhivery, etc. Wahan pe it was a startup back in 2015 kyunki 2-3 saal hi hue the company ko khule the. So I was essentially working with some startup company and I was a developer. So my routine was I used to go to office by 8-8:30 and then I used to come back from office by around 10:30-11. So on an average working hours were like what 13-14 hours a day. Theek hai? And that was my routine and uske saath bhi things did work out. And I'm very sure if I could manage it, tum log to yaar next generation ko, you guys are like much, much smarter than me. So everyone else can manage. The only problem jo hota hai bachcho ke saath, that also I will cover in the subsequent slide. When should I start taking mocks? I'll cover this question subsequently. Okay. Product management is generally tech-based engineers. Slightly, yes, sure. See, product management, usually companies prefer someone who has a work ex of 1.5 to 2 years. It again depends from college. Har college ka ek cutoff hota hai ki at least 12 mahine ka work ex hai into IT or related domain, then yes, you are essentially eligible for product management. But having said that, this is not the only way. Freshers hote hain, freshers go to sort of consulting jobs. Consulting mein 2-3 saal kaam karte hain. Consulting se people directly jump onto the product management. So that is indirect way of landing up to a PM jobs. Okay. Another question I got, but those with work ex can better relate, right, to MBA curriculum? Absolutely not, RVD. Aisa kuch nahi hota hai, yaar. Work ex ka MBA curriculum se koi lena dena nahi hai, yaar. Andar jaoge, MBA curriculum is absolutely different. Theek hai? Chahe tum fresher ho, chahe tum fresher nahi ho, andar jaake sabki marti hai. Actually, mein sabki marti hai because sleeping time nahi milta. You are working for like, you are hardly sleeping for 4-5 hours. Andar जब तुम रहते हो तब ऐसा लगता है कि यार बहुत ही डिफिकल्ट होगा. बहुत लोग इनफैक्ट ना लाइक डरा के रखते हैं कि एमबीए में सोना नहीं मिलता, बहुत डिफिकल्ट होता है कंपटीशन. कंपटीशन होता है, यस. डिफिकल्ट होता है, यस, बट एवरीवन एंजॉयज इट. दैट्स द पॉइंट कि इट यू आर सिटिंग इन वन ऑफ द टॉप 20 स्कूल्स इन द कंट्री और ये तुम्हारा बेसिकली कॉलेज का टाइम तुमको वापस मिलता है एंड एवरीवन लिव्स टू इट. इसमें बहुत सारे स्पोर्ट्स भी होते हैं, कल्चरल इवेंट्स भी होते हैं, पीपल एब्सोल्युटली लव इट. सो इट्स टोटली वर्थ इट. एंड बट ऐसा नहीं है कि वर्क एक्स पीपल कैन रिलेट टू इट, एब्सोल्युटली नॉट. Okay, here I'm getting quite some questions, but I will try to park it, else we'll not be able to complete the sessions. Kindly hold on to your question. I'll cover all of it towards the end of it. Okay, so with this, let's move on to the next slide. Of course, a slide of your interest. Yaar, agar main itna loan leta hun, is it really worth it? Because 98% of the students take loan on their name. Sab log yaar middle class se hote hain, unless you are from Ambani type ki family. तुमको फर्क नहीं पड़ता, बट 98-99% ऑफ द स्टूडेंट्स बिलोंग टू द मिडिल क्लास एंड सब लोग लोन लेते हैं. मैंने भी लोन लिया था. मोस्ट ऑफ माय फ्रेंड्स हैव आल्सो टेकन लोन, बट टिपिकली फीस होता है तुम्हारा समवेयर बिटवीन 20-28 lakhs डिपेंडिंग ऑन व्हिच कॉलेज आर यू गोइंग. फीस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कि तुम्हारा प्लेसमेंट्स कैसा होगा. ओके, एंड दीस आर द स्टैट्स फ्रॉम लास्ट ईयर. ये बेसिकली कोविड के टाइम का है कि जब कोविड इतना ज्यादा चल रहा था, जॉब अपॉर्चुनिटीज इतनी नहीं थी, फिर भी दिस इज द रफ स्टैट. ठीक है, ऑफ सम ऑफ द टॉप बी स्कूल्स, ये मैंने शिक्षा.com से लिया है. तुम गूगल करोगे तो तुमको सारे कॉलेज के स्टैट्स मिल जाएंगे, एल्स यू कैन गो टू इंडिविजुअल कॉलेज का वेबसाइट टू अंडरस्टैंड उनका प्लेसमेंट रिपोर्ट क्या होता है. बट द पॉइंट इज प्लेसमेंट्स आर रियली ग्रेट. ओके, व्हिच मींस अगर लोन कोई लेता भी इंसान, टिपिकली इट टेक्स हिम 3-4 or maximum 5 years टू सॉर्ट ऑफ कंप्लीट दैट लोन. मैंने भी लोन लिया था, मेरा लोन ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है एंड इट्स व्हाट आई थिंक 3 years. यूजुअली लोग कर लेते हैं क्योंकि द काइंड ऑफ पैकेज अपॉर्चुनिटीज दैट यू गेट पोस्ट एमबीए that compensates for any loan that you must have taken. Okay, so why do we have more engineers in IIM if non-engineers have lower cutoff? Jatindra, the only reason for this is, see, is saal I think less than 2 lakh students have appeared for CAT, jisme se I'll say 80% students engineers hi hote.
इट्स जस्ट नॉन इंजीनियर स्टूडेंट्स आर नॉट रियली अवेयर ऑफ इट एंड इफ यू टॉक अबाउट द इंडियन इकोसिस्टम वहां पे इंजीनियर ज्यादा है तो यार दिस इज योर इंटायर फनल राइट एंड दिस इज योर फाइनल कन्वर्जन अगर कम लोग बैठ रहे हैं तो कम ही बी स्कूल में जाएंगे तो कम ही लोग पास आउट होंगे राइट इफ मोर इंजीनियर्स आर सिटिंग देन ऑफ कोर्स दे तो उनका प्रोबेबिलिटी ज्यादा है सो दैट इज द ओनली एंड द प्लेन रीजन ठीक है एंड देयर इज नो अदर रीजन टू दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन यतेंद्र डज दैट आंसर प्लस कट ऑफ कम होता है बट देन ऑफ कोर्स लोगों के लेवल में थोड़ा सा डिफरेंट होता है इन टर्म्स ऑफ हार्ड वर्क इन टर्म्स ऑफ देयर स्मार्टनेस एंड दैट कैन बी अनदर फैक्टर टू इट ओके So I have spent at least 30-40 seconds on this slide so that you sort of absorb ki yaar achhi opportunities hoti hai at least MBA ke baad and that is why most of us really want to do an MBA. Okay? And before I move on further, let me also answer that particular question ki sir, kitna agar main achha percentile aim kar raha hu to kitna score aana chahiye? I should have some rough numbers, right? So CAT 2021 results are about to be out. Yeah, out nahi hua isliye. This is a slide from last year. CAT 2020 mein see. Now you can see ki agar tumko 80 percentile is what you are targeting, you had around, you needed 22 marks in VRC. By the way, main ye bhi likh deta hun, DLR mein there were around 22 questions, VRC was around 26 questions and Quant was around 26 questions. Okay, so I think this was around 74 questions in total. Okay, which means 74 into 3 is what? 222 marks ka paper tha, right? And tum individually bhi dekh sakte ho, around what? This is 78, this is 66 marks, and this is 78 marks. Okay. So this was the total marks. 24, right? So this is essentially 72. So this was your total marks of every section. And now you can see many B schools have a sectional cutoff. Jo bahut log isme fasthe hain ki yaar quant bahut acha hai, LRDA bahut acha hai, but VRC mein cutoff clear nahi hua. कट ऑफ क्लियर करने के लिए VRC में यू वांटेड अ स्कोर ऑफ 22 22 इज नथिंग बट 7 क्वेश्चंस आउट ऑफ 26 क्वेश्चंस 26 में से अगर तुम्हारे 7 क्वेश्चन सही हो गए विद नो नेगेटिव ऑफ कोर्स देन यू कैन इजीली क्लियर कट ऑफ बट होता क्या है वहां पे टाइम प्रेशर चलता है पीपल डोंट प्रिपेयर वेल दे सॉर्ट ऑफ पैनिक मल्टीपल थॉट्स आते हैं बहुत डिस्ट्रैक्शन होता है जिसकी वजह से स्टूडेंट्स नहीं कर पाते बट दिस इज एन एक्चुअल स्कोर राइट 222 में से अगर तुम्हारा 50% स्कोर भी आ रहा है जो See, हम लोग सब ग्रेजुएशन में अच्छा स्कोर लाते हैं राइट 70-80-90% भी तो अगर कैट में तुम्हारा 50% स्कोर भी आता है यू एंड अप गेटिंग 99.5% राइट ओके क्वांट के लिए 50 स्कोर कब आएगा व्हेन यू विल अटेम्प्ट व्हाट 17-18 क्वेश्चंस आउट ऑफ 26 ओके अगर क्वांट स्ट्रेंथ होता है तो पीपल सॉर्ट ऑफ आर एबल टू डू इवन 22-23 क्वेश्चंस आई स्कोर्ड आई थिंक 59 इन क्वांट बैक इन 2020 पीपल कैन डू इट अगर तुमने अच्छे से मेहनत करी अच्छे से तुम कंसिस्टेंटली करे हो सब कुछ इफ यू हैव डन वेल यू विल बी एबल टू स्कोर गुड ओके वीआरसी में यू नीड अगेन 15-16 क्वेश्चंस एलआरडीआई इज स्लाइटली डिफिकल्ट तो वहां पे इवन पीपल हु हैव डन अराउंड 13-14 क्वेश्चंस आउट ऑफ 24 दे एंड अप गेटिंग 99.5% सो दिस इज द मैपिंग ऑफ द स्कोर वर्सेस परसेंटाइल यू कैन हैव अ लुक मिनिमम 95 पे भी यू विल स्टार्ट गेटिंग अ लॉट ऑफ अदर कॉल्स एटलीस्ट पीपल हु हैव सम डाइवर्सिटी 95 पे भी अच्छे कॉल्स आ जाते हैं फॉर 95 यू जस्ट नीड 75 का स्कोर 222 में से तुमको सिर्फ 75 का स्कोर चाहिए दैट्स इट क्वांट में 10 मतलब 10 क्वेश्चन तुमने तीनों सेक्शन में करे यू आर थ्रू विद अ गुड एक्यूरेसी प्रॉब्लम क्या होता है कुछ लोग तुक्के लगा के आ जाते हैं इसलिए जितना पॉजिटिव आना होता है उसमें भी जाके तुम्हारा नेगेटिव हो जाएगा एंड द स्कोर गेट्स लोअर एंड और भी बाकी चैलेंजेस होते हैं दैट विल डिस्कस सब्सिक्वेंटली Okay, so this was the mapping. Let's move forward. Of course, मैंने इतना तो बता दिया कि यार, this is how you start preparing, but how do you get started? What are those common problems that someone faces, right? So, of course, how do you get started? You at this moment, December, in my opinion, is the best time, is the perfect time to start preparing. There are people who even start preparing in the month of April, जो repeat करते हैं June में भी बहुत बच्चे शुरू करते हैं तो ऐसा नहीं बोल रहा कि June में शुरू करोगे तो नहीं होगा People do start it, but then those are mostly those students जिन्होंने पहले CAT दे रखा है they've scored 98-99 they just want to increase their percentile their only source of preparation is mocks क्योंकि June के बाद it's the time to only take mocks जो भी पढ़ना है सीखना है shortcut सीखने है सारी तैयारी का time होता है June से पहले and hence You need at least 6 months. Yeah, तुम 3-4 महीने तो अच्छे से पूरा कोर्स खत्म करने में takes typically 3.5 to 4 months to finish your syllabus if you are sparing at least 3 hours on a daily basis. So I think पहले एक question आया था कि मुझे अच्छा स्कोर करना है कितना पढ़ना पड़ता है Minimum if you can commit 3 hours on a daily basis without gap, then
it is quite doable, but it has to be on a daily basis. 90% of the students who fail, उनका problem यही रहता है कि ये इस चीज को daily नहीं कर पाते. बीच में एक हफ्ते कोई बर्थडे वीक आ गया, वैलेंटाइन वीक आ गया, पीपल टेक लीव्स, दे गो आउट एंड देन दे मेस अप ऑन देयर ड्रीम्स. ओके, सो नो मैटर, यू मे हैव योर रिलेशनशिप्स और मे बी अदर कमिटमेंट्स, बट इफ यू रियली रियली फोकस ऑन गेटिंग अ गुड परसेंटाइल, दिस मिनिमम कमिटमेंट ऑफ 3 hours पर डे इज एब्सोल्युटली रिक्वायर्ड. उससे ज्यादा दे रहे हो वेल एंड गुड, उससे कम दे रहे हो थोड़ा सा चैलेंजिंग है. ओके, ये तो बहुत इजी है, सिर्फ 50% पेपर सॉल्व करना है 99% के लिए. यतेंद्र, इट लुक्स इजी बट पेपर का लेवल स्लाइटली डिफिकल्ट, इसलिए 50% क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने में थोड़ा सा चैलेंज होता है, प्लस नेगेटिव मार्किंग भी होती है, राइट? सो एटलीस्ट बीआरसी में ऐसा होता है कि यार जो क्वेश्चन तुमने करे, हाउ डू यू नो इट इज करेक्ट? यहाँ पे लोग मैसअप कर देते हैं, बट अगेन इट इज डूएबल. ओके, यस, आई विल कम ऑन सेक्शन वाइज कट ऑफ दुर्गा, जस्ट होल्ड ऑन टू इट. ठीक है, तो ये मैंने बता दिया टाइमलाइंस क्या होना चाहिए. आइडियल टाइमलाइन फॉर योर प्रिपरेशन शुड बी स्टार्ट प्रिपेयरिंग राइट नाउ. मेरी मानो तो दिसंबर टू अप्रैल शुड बी योर टाइमलाइन टू फिनिश द एंटायर सिलेबस, वेदर यू आर जॉइनिंग अ कोचिंग, यू आर जॉइनिंग अस, और यू आर डूइंग सेल्फ प्रिपरेशन. दिसंबर टू अप्रैल शुड बी अ गुड एनफ टाइम टू फिनिश एवरीथिंग, राइट? तो दिसंबर टू अप्रैल होना चाहिए तुम्हारा फिनिश सिलेबस. ओके, फिनिश सिलेबस, आई विल टॉक अबाउट एवरीथिंग एल्स स्लाइटली लेटर. ठीक है, फ्रॉम मे टू से अराउंड जून 2-3 महीने होना चाहिए, वेर यू ट्राई टू फोकस ऑन द टॉपिक्स दैट आर वीकर. तुमने एक बार सिलेबस खत्म कर दिया, बट ऐसा नहीं होगा कि तुम सारे ही टॉपिक्स में मास्टर हो जाओगे, राइट? यू वुड रियलाइज कि यार मे बी पीएनसी इज नॉट माई फोर्टे, मुझे ज्यादा समझ नहीं आया. सो मे और जून 2 महीने का वो टाइम होता है जहां तुम अपने वीकर टॉपिक्स पे वर्क करते हो, राइट? ऑल द वीकर टॉपिक्स, विच मीन्स ऐसा नहीं होना चाहिए कैट में कि सर बहुत लोग ही पूछते हैं कैट में, एंड मुझसे बच्चा एक हफ्ते पहले पूछ रहा है कैट के, सर पीएनसी समझ में नहीं आता, छोड़ दो. क्या मतलब, व्हाट डू यू एक्सपेक्ट मी एज ए मेंटर टू गाइड हिम? मैं ये बोलूंगा भाई छोड़ दे, एक हफ्ते का टाइम बचा है, तुमने एक साल में कोई टॉपिक नहीं किया तो एक हफ्ते में तो बिल्कुल नहीं कर पाओगे, राइट? एंड देन यू नेवर नो, इस बार नहीं आया कैट में, बट कभी भी कुछ भी आ सकता है. कैट इज फुल ऑफ सरप्राइजेस, हर साल बहुत नए नए सरप्राइजेस होते हैं. सो गो विद फुल प्रिपेयर्डनेस इफ यू आर रियली कीन ऑन हैविंग अ गुड परसेंटाइल. ओके, सो इसलिए ये 2 महीने विच आई सजेस्ट टू द स्टूडेंट्स कि 2 महीने में तुम अपने सारे टॉपिक जो वीकर टॉपिक्स है वो कर लो. ठीक है, एडवांस्ड क्वेश्चंस कर लो, बिकॉज सिलेबस खत्म करोगे इफ यू आर प्रिपेयरिंग बाय सेल्फ. कोई इतनी बढ़िया बुक नहीं है जिसमें एडवांस्ड क्वेश्चंस भी हो, जिसमें शॉर्टकट्स भी हो. तो इसलिए देन स्टार्ट लुकिंग आउट, जहां से भी तुमको एडवांस्ड क्वेश्चंस मिले, एडवांस्ड प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिले, शॉर्टकट्स मिले, हाउ डू यू स्टार्ट सॉल्विंग क्वेश्चंस इन लेसर टाइम, बिकॉज क्वांट में यू विल टिपिकली हैव 1.5 मिनट्स टू 1.6 मिनट्स पर क्वेश्चन. एलआरडीआई में यू विल हैव 8 मिनट्स पर सेट, एंड वीआरसी में भी यू विल हैव 8 minutes per RC and 2 minutes per VA question. This is the ideal time that you will have in CAT. You can start noting it down if you want. But yes, this should be your target कि तुमको यहाँ पे पहुँचना है ultimately. Okay? तो मैंने मई और जून के बता दिया. And from July onwards, July to of course November, you start taking mocks. So this should be the best way. क्योंकि see mocks का sense तब बनेगा जब तुमने at least एक बार सब चीजें कर ली है. But then problem क्या होती है? मैं ही बताता हूँ. Challenge क्या होता है? लोग स्टार्ट करते हैं तैयारी अपनी अप्रैल में, तो ये सब कुछ नीचे शिफ्ट हो जाता है. एंड देन पीपल अपने मॉक्स देते ही नहीं है, दे वेट कि यार मेरा सिलेबस नहीं हुआ है. दे आर इन लाइक अ लॉट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट कि इस टाइम पे मैं सिलेबस खत्म करूं या मैं मॉक्स पे फोकस करूं, एटसेट्रा एटसेट्रा. एंड देन ऑल ऑफ दोस क्वेश्चन स्टार्ट अराइजिंग एंड पीपल एंड अप मिसिंग इट. बट इफ समवन इज रियली ब्रिलियंट, समवन इज एक्सट्रीमली हार्ड वर्किंग, ही कैन स्टिल डू इट. ठीक है, बट दिस इज वॉट आई वुड स्ट्रांगली सजेस्ट, टाइम है तो जल्दी स्टार्ट कर लो एंड टेक लीड. ओके, सो ये मैंने कवर कर लिया. देन ऑफ कोर्स नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि सर सेल्फ प्रेप करूं, कोचिंग करूं, मेंटर करूं? ये मैं बाद में डिस्क्लोज करूंगा इसका, इस पर्टिकुलर एक क्वेश्चन का आंसर कि ऑन व्हाट पैरामीटर शुड यू जज योरसेल्फ. ठीक है, फ्रॉम वेयर टू प्रिपेयर का एक क्वेश्चन आता है, सर अगर मैं खुद से कर रहा हूं तो मेरी तैयारी कहां से होनी चाहिए, राइट? तो लेट मी जस्ट टेक 1 मिनट, आई विल शेयर सम सोर्सेज विद यू. ठीक है, इसके अलावा भी सोर्सेज हो सकते हैं, बट दीज आर जस्ट सम ऑफ द सोर्सेज दैट आई नो ऑफ, राइट? Maybe just give me 1 minute. I will share something in chat. Okay. Reading novels. Just hold on to this question. I will cover all of it. I've shared some channels that belongs to me. जहाँ पे मैं content डालता हूँ, इसलिए I can commit for it. There may be a number of other sources as well. I cannot commit on it. ठीक है, ये sources क्या है? मैं let me show it once to everyone. Okay. Is my screen visible, guys? Can you see some groups? Just say yes or no. Great.
So see, this is a group jahan pe abhi to nahi, but most likely from January onwards, we'll start practicing a lot of questions. And these happen on like almost regular basis. So again, this will not complete everything in like proper format ki topic wise hoga, but this will pretty much give you a good practice. कि ठीक है मेरे को कौन सा क्वेश्चन करना है, क्या करना है, यहाँ पे अभी तुम नीचे जाओगे यहाँ पे तुमको सारी चीजें मिल जाएगी. कि ठीक है जैसे अभी IFT का टाइम चल रहा है, पीपल हैव IFT टुमारो, सो यहाँ पे GK का प्रैक्टिस हो रहा है, एंड इसेंशियली यहाँ पे सारी प्रैक्टिस हो जाएगी. अगर तुमको फिर भी क्वेश्चंस खुद से करने हैं, सी यू जस्ट हैव टू गो टू दिस ग्रुप, ज्वाइन दिस ग्रुप, क्लिक ऑन क्वांट, ये यहाँ पे तुमको सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे, राइट. सो यू कैन सी कि ऑलरेडी 608 पोस्ट ऑलरेडी बने हुए हैं. अगर तुमको कुछ स्ट्रैटेजी ढूंढनी है, आर्टिकल्स चाहिए कि सर मैं रीडिंग आर्टिकल्स कहाँ से करूँ, एंड मैट की तैयारी कहाँ से करूँ, सब कुछ तुमको यहाँ पे मिल जाएगा, राइट. सो एवरीथिंग वी हैव एसेंशियली कोलेटेड इन अ सिंगल पोस्ट. यहाँ पे अगर जैसे मैं दिखा भी देता हूँ एक एग्जांपल, फॉर एग्जांपल समवन से सर मुझे क्वांट की तैयारी करनी कैसे करना है, यू जस्ट हैव टू क्लिक हियर #quant. हियर यू विल बी एबल टू सी ऑल द क्वेश्चंस. फॉर एग्जांपल दीज आर लाइक 10 क्वेश्चंस फ्रॉम प्रॉफिट एंड लॉस एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा. यहाँ पे तुमको सारी चीजें मिल जाएगी, ठीक है. दिस इज फर्स्ट सोर्स. सेकेंड सोर्सेज इज दिस इज माई यूट्यूब चैनल, जहाँ पे मैंने ऑलरेडी कुछ कुछ सेट्स डाल रखे हैं. दिस इज फ्री, एब्सोल्युटली फ्री एंड पब्लिक टू एवरीवन. यहाँ पे क्या है मैं बता देता हूँ, ठीक है. सो यहाँ पे ऑलरेडी आई हैव क्लस्टर्ड इट. फर्स्ट सेक्शन इज DILR, ठीक है. यहाँ पे ऑलरेडी 40/50 गुड एडवांस सेट्स है. यहाँ पे बेसिक्स वाले सेट्स नहीं है, ठीक है. बट ऑफकोर्स कैट में थोड़ा सा LRDI इज डिफिकल्ट. सो आई हैव ऑलरेडी कवर्ड अ लॉट ऑफ सेट्स हियर प्लस सम टॉपिक्स. फॉर एग्जांपल यू कैन सी लीनियर अरेंजमेंट्स, टेबुलर अरेंजमेंट्स, राउट्स एंड नेटवर्क्स, सर्कुलर अरेंजमेंट्स, गेम्स एंड टूर्नामेंट्स. कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैंने पूरे कवर करे हैं. और इसके अलावा जो थोड़े से मिक्स सेट्स होते हैं, राइट, DI बेस्ड लॉजिक्स, वो सारी चीजें यहाँ पे मिल जाएगी. सो यू कैन सी सेट 29 टफेस्ट कॉन्सेप्चुअल सेट्स, मास्टर LRDI, रेडियल बेस्ड. तो मैंने डिफरेंट वेराइटीज ऑलरेडी यहाँ पे कवर करा चुका हूँ जो तुम देख सकते हो. क्वांट में यू कैन सी कुछ फंक्शंस के अच्छे सेशन से, सेशंस आर लॉन्गर, 2 घंटे का, 2.5 घंटे का, 3 घंटे का, 1 घंटे के सेशन से, यहाँ से तुमको कुछ कुछ अच्छे कॉन्सेप्ट्स मिल जाएंगे. देन RCs, जो प्रॉब्लम्स आती है कि सर RCs में मैं कैसे प्रैक्टिस करूँ, मेरी प्रॉब्लम हो रही है, वो सब यहाँ पे ऑलरेडी कवर है. सेक्शन वाइज स्ट्रैटेजी चाहिए कि क्या करना है, वो सब तुमको यहाँ पे ऑलरेडी मिल जाएगा, राइट. यू जस्ट हैव टू स्क्रॉल थ्रू इट. दिस इज CAT 2020 paper that I have solved live. So I think will be a good idea for you to at least see before even you are starting the preparation. Ek bar at least jaake dekh lo ki yaar paper kaisa aata hai, kaise mujhe jaldi solve karne hai, how do I also analyze my mocks. Ye sari information tumko yahan pe already mil jayegi. Theek hai? This is another. Third is website. Website mein jo free wala cheez hai wo main bata deta hu. This is the website myprepzone.com. You just click here practice forum pe. ठीक है, दिस इज वन थिंग. एंड सेकंड इज आर्टिकल्स. आई सो वन क्वेश्चन कि सर मुझे BRC इंप्रूव करना है. सब लोग ये बोलेंगे डेली आर्टिकल्स पढ़ना स्टार्ट करो, बट आर्टिकल्स कैसे पढ़ना है? यू जस्ट क्लिक ऑन आर्टिकल्स, यू जस्ट गो टू डेली रीड्स. ठीक है, अब मैं ये बता देता हूँ कि डेली रीड्स में क्या है, कैसा है. सो दिस इज डेली रीड्स फॉर RC. आई हैव ऑलरेडी पुट जॉनर वाइज आर्टिकल्स, की फिलोसॉफी के आर्टिकल्स पढ़ने. दिस इज द लिंक, यू जस्ट क्लिक हियर एंड तुम उस पर्टिकुलर आर्टिकल पर लैंड कर जाओगे. देन इकोनॉमिक्स के हैं, देन सोशियोलॉजी के हैं, देन पॉलिटिक्स, देन स्पोर्ट्स, देन कल्चर, देन टेक्नोलॉजी, देन फिक्शन, फिलोसॉफी, हिस्ट्री, एटसेट्रा एटसेट्रा, राइट. तो द आइडिया इज यू शुड बी वेल एक्लिमेटाइज्ड ऑफ ऑल द डिफरेंट जॉनर्स बिफोर सिटिंग इन कैट. और यहाँ पे ऑलमोस्ट 70 आर्टिकल्स है, विच शुड बी अ गुड स्टार्ट फॉर यू. नाउ कमिंग टू क्वांट का प्रैक्टिस कैसे करना है. अगेन इसका लेवल इज स्लाइटली डिफिकल्ट, थोड़ा सा एडवांस्ड है. सो आई वुड नॉट एनकरेज यू टू स्टार्ट फ्रॉम हियर, बट सम सोर्सेज दैट यू शुड कीप हैंडी. कि फॉर एग्जाम्पल अरिथमेटिक, तुमको लग रहा है कि यार मेरा अरिथमेटिक हो गया, बट हाउ डू यू चेक इट कि सही में तुम्हारा अरिथमेटिक हुआ या नहीं हुआ. जस्ट गो टू लाइक यू नो दिस पर्टिकुलर टैब, अरिथमेटिक पे क्लिक करो. यहाँ पे ऑलमोस्ट आई विल से अराउंड 200 क्वेश्चंस यहाँ पे ऑलरेडी मैं डाल चुका हूँ, राइट. 200 क्वेश्चंस इसके हैं, VA के हैं, एलजेब्रा के, सबके यहाँ पे अराउंड 200 क्वेश्चंस है विद सॉल्यूशंस. सो दिस इज से फॉर एग्जांपल क्वेश्चन नंबर 1, यू वुड स्टार्ट सॉल्विंग इट, तुम आंसर नहीं दिखेगा. सो यू वुड टेक इट इन द फॉर्म ऑफ अ टेस्ट, फिर तुम आंसर चेक करोगे और तुम नीचे अपना सॉल्यूशन दिखोगे, राइट. Sounds interesting? अगर इसमें तुम 50-60-70% questions कर पा रहे हो, इसका मतलब तुम्हारा level is on track. नहीं कर पा रहे हो, it means there is some fundamental issue. क्योंकि question का level here is slightly better. Okay? So this is one way that I could suggest, whether you're joining a coaching or not, that is secondary. But these are the sources that you can keep handy to prepare. Okay? So with this is a great source for high quality LRDI assets. Personally, have gone through them. Thank you, Dipanjan. Yes, I remember you were a last year student as well. Fair. So next thing, common mistakes that every aspirant makes, and it's very, very important for all of you to know it, ताकि तुम लोग वो गलती नहीं करो. Okay? Let me highlight some of the common mistakes. Right? पहला चीज, I strongly suggest whether you are joining a coaching or whether you are not joining it, whether you are doing self preparation, everyone needs a mentor. ठीक है, why?
because trust me, कोई perfect नहीं होता. I was not perfect and I'm very sure you guys are also not perfect. Everyone makes mistakes. हम लोग हमारी ही धुन में preparation करते रहते हैं and then बाद में दो तीन चार महीने बाद जाके realize होता है कि यार I'm not on the right track. So you would definitely have highs. Even if you are a brilliant student, you would also have lows कि तुम्हारा 70-80 percentile भी आएगा when you're starting mocks and that's when you need someone to speak to. And that someone should be a mentor whom you can trust, who is experienced and who can guide you. कि भाई इसको ऐसे improve करना है. वो बहुत ही जरूरी है. So make sure everyone has a mentor. ठीक है. कैसे करना है, क्या करना है, am I available, मैं उन सब पे जाऊंगा. अगर तुम्हारे पास already कोई है who can give you enough time and attention, well and good. Okay. Second, again a common mistakes. Because CAT की preparation के लिए तुम search करोगे enough group से, बहुत सारे group है जहां पे 1 lakh लोग है, 2 lakh लोग है, 1.5 lakh है, 3 lakh है, etc. etc. वहां पे क्या चलेगा? Stop, you have to stop focusing on unnecessary topics, right? For example, I'll see कि बहुत लोग focus करते हैं number system पे and they actually spend around 30% of their entire preparation time only to cover different shortcuts of number systems, Euler method होता है, Chinese remainder theorem, etc. etc. जो relevant ही नहीं CAT के लिए. And because बहुत सारे preparation groups होते हैं, CAT prep group, जहाँ पे ये सारे topics चलते हैं जो relevant ही नहीं CAT के लिए. भाई मैं 2 साल से CAT इसलिए देता हूँ ताकि हमको पता चले कि क्या relevant है और क्या relevant नहीं है. So do not waste your precious time in solving any unnecessary topics. इसमें distraction बहुत होगा. ये 1 साल का journey है, 10 लोग तुमको मिलेंगे distraction करने के लिए, तुम्हारा focus lose करने के लिए, but बिल्कुल focus lose नहीं करना है तुमको. ठीक है. So make sure जो भी तुम कर रहे हो वो अच्छे topics कर रहे हो जो relevant है. How do you check it? लास्ट 2-3 साल का पेपर एक खुद ही उठा के देख लो. पेपर्स आर अवेलेबल ऑनलाइन. चेक पेपर किया, क्या पूछा जा रहा है, किस टाइप का क्वेश्चन आ रहा है, क्या जो तुम कर रहे हो वो सही है भी नहीं है. इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू टू इवन चेक इट एट द बिगिनिंग सो दैट यू डोंट एंड अप वेस्टिंग योर टाइम इन सम अननेसेसरी डायरेक्शन. ये बहुत ही कॉमन चीज है, ये होती है. करेक्ट, एग्जैक्टली. नॉट इवन वन क्वेश्चन, इस साल एक भी क्वेश्चन नहीं था नंबर सिस्टम पे, तो कोई टाइम वेस्ट करने का सेंस नहीं है. मतलब आई एम नॉट सीइंग दैट लीव नंबर सिस्टम. All I'm saying is prioritize the preparation. If you have to start it, do not start from number system, जो बहुत लोग करते हैं. Okay, third thing, again a common mistake जो बहुत लोग करेंगे, taking gaps. Do not take any gaps in between your preparation. If you're starting now, it has to be till November. एक भी दिन का gap नहीं करना. ऐसा हो सकता है that you're extremely busy. यार आधा घंटा दे दो, 40 minutes दे दो, solve at least 10 questions. बट एक भी दिन का गैप नहीं होना चाहिए. ऐसा नहीं होना चाहिए कि यार एक पूरे दिन 24 घंटे तुमने कैट के क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं करे या तुमने कुछ नया नहीं सीखा. ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए. आई जस्ट गिव यू वन एग्जांपल ऑफ वन ऑफ माय फेवरेट स्टूडेंट फ्रॉम लास्ट ईयर बैच. शी वाज डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट. यूज्ड टू स्कोर 110-120 मार्क्स, व्हिच इज रियली फिनोमिनल. व्हाट हैपेंड वाज शी टुक अ वीक ब्रेक. उसके एग्जाम्स या कुछ ब्रेक मिला, उसका बर्थडे वीक था. शी टुक अ वीक ब्रेक, शी वेंट आउट विद अ फ्रेंड्स. Absolutely fine. She has informed me. I told ki matlab but theek hai, it's her birthday, so of course you can't really push beyond a limit, right? She went, and then once she was back, she was extremely regretting it because the next mock that she took, she scored, I'll say, around 45-50. Right from 110-120, a consistent level, she fall down to a level of 45-50, which really shook her heart. Usne bahut try kiya. She sort of covered that up, but usko bahut time laga. Trust me, as an aspirant, बहुत depression होता है कि यार I've been preparing so good, मेरा इतना अच्छा score आ रहा था, अचानक score क्यों fall हो गया. So do not take even a single day of gap. Very important thing. Okay, Yatindra, good question. College exams हो रहे हैं, what do you do? Yeah, I'll suggest at least 30 minutes निकाल लो. Read some article, solve 10 questions, website पे चले जाओ, कुछ videos देख लो. At least 15, मतलब I'll say कुछ time निकाल लो. Even you spend 30 minutes, that is fine, but you have to be in constant touch with ये पूरा CAT वाला life, right? उसके बाहर आओगे तो थोड़ा सा problem होगा, वापस से use. Okay. Fourth question, fourth common mistake is do not leave any topic. जैसे मैंने भी बताया number system का example, yes, this is the trend, but you never know. अगले साल थोड़ा ज्यादा भी आ सकता है, right? So do not leave any topic because see, ऐसा हो सकता है. For example, profit and loss is your favorite topic, right? And there is another topic of say PNC which you absolutely do not like. Kal ko agar paper mein profit and loss ka bahut hi difficult question aa gaya and PNC ka bahut easy question aa gaya, trust me, you would regret as an aspirant. Ki yaar agar main basics bhi padh leta to at least main PNC ka easy question bana leta, but I've actually wasted 5-6 minutes in that question of profit and loss because mera bahut ego tha. I really want to solve that question and it took me 6-7 minutes. The exam mein utna lagaoge, then CAT is like over, absolutely over for you.
okay so do not leave any topics abhi isliye main keh raha hu jaldi shuru karo so that you can figure out your weakness you have enough time on your plate to sort of correct it fifth point bahut log hote hain this pura khud se taiyari kar rahe hain koi kuch nahi chahiye but ek issue hota hai unko problems bhi hota hai but people are so shy they do not ask for help so do not hesitate for help right agar tumko help chahiye koi issue ho raha hai koi problem ho rahi hai raise it to your mentor and that's why I said and that is why you need a mentor kyunki क्या होता है ना बहुत लोग ऐसा रहते हैं कि यार मैं खुद से कर लूंगा एंड देन प्रॉब्लम आ रही है खुद से ही ट्राई कर रहे हैं रैंडम मेथड लगा रहे हैं सॉल्व नहीं हो रहा है देन कर रहे हैं चलो हो जाएगा डू नॉट हेजिटेट टू आस्क फॉर हेल्प हूसोएवर ही इज इफ यू आर समवन दैट इफ यू आर समवन हु ट्रस्ट हिम एंड इफ ही इज योर आइडियल टॉक टू हिम ठीक है और टॉक टू हर बट डू नॉट हेजिटेट जहां प्रॉब्लम आ रही उसी टाइम पे कॉल हिम और हर टॉक टू देम टॉक टू योर फैकल्टी एंड स्टार्ट सॉल्विंग योर इश्यूज बहुत ज्यादा जरूरी है ओके लास्ट पॉइंट इज मॉक्स बहुत बच्चे बहुत लेट देते हैं सो डू नॉट डिले टेकिंग मॉक्स राइट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट पीपल हु स्टार्ट लेट ये प्रॉब्लम उनके साथ होता है कि यार दे आर लाइक सर मैंने अभी तो कोर्स शुरू ही किया है क्या पॉइंट है मॉक्स देने का मेरे को तो कुछ आता ही नहीं एंड पीपल डिले दे स्टार्ट इन सेप्टेंबर अक्टूबर देन दे स्टार्ट पैनिकिंग मॉक्स इज लाइक 40% ऑफ योर प्रिपरेशन ओके एंड हेंस इट हैज टू स्टार्ट फ्रॉम द वेरी बिगनिंग नॉट बिगनिंग आई विल से नॉट दिसंबर बट एटलीस्ट जो मैंने टाइमलाइंस बताई थी अप्रैल से स्टार्ट हो जाना चाहिए मॉक्स देने ओके Fair. Any questions until now before we move on? No? If you have any question, you can unmute and ask, or maybe you can put it in the chat box. Great, guys. So let's move on to the next slide. Should I join a coaching or not? Okay. So again, this is my experience ki coaching kyun join karna chahiye aur kyun nahi karna chahiye, etc., etc., right? So I think I have one question. Which mocks? Okay, Yatindra. I'll also cover about that question. Okay, just wait for a while. Okay, should I join a coaching or not? So the answer lies in this fact: Are you a fresher or you are a repeater? If you are someone जिसको CAT नहीं पता, who is just about to start CAT, knowledge नहीं है, I would suggest it is better for you to be with someone who can guide you. अगर तुम खुद से अपना time waste नहीं कर रहे हो, right? You can totally rely on those people. Rizwan, can you please go on mute? I'll just mute. Okay. Yes. So the point is, if you are someone who is a fresher, जिसको ज़्यादा experience नहीं है, or if you are someone जिनका score अच्छा नहीं आया, then you probably need someone ताकि तुम्हारा time waste नहीं हो. CAT की पूरी journey में time is the key. सबसे ज़्यादा important पैसा नहीं है, but time है कि तुम्हारा time waste नहीं होना चाहिए, right? And hence you can rely on someone जो तुमको help कर सके. So this should be one of the factors to decide. कि कोचिंग ज्वाइन करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए ऑफ कोर्स बेसिस योर ओन लेवल ओके इवन इफ यू आर अ रिपीटर तुम्हारा पास स्कोर कितना आया वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है ठीक है सो दिस इज द सेकंड पॉइंट इफ यू हैव बीन स्कोरिंग 98-99 लास्ट टाइम आया था देन यू प्रोबेबली डू नॉट नीड एनीथिंग तुमको सिर्फ जाके मॉक से प्रैक्टिस देनी यू ने ऑलरेडी अच्छे से तैयारी कर ली पहले सो यू वुड नो कि क्या कॉमन मिस्टेक्स करी थी सॉर्ट ऑफ करेक्टेड फोकस ऑन लाइक ऑन ऑल द सेक्शंस एंड मे बी लास्ट में जाके 2-3 महीने में कोई क्रैश कोर्स ज्वाइन कर लो इफ यू आर अ रिपीटर विद अ गुड परसेंटेज इफ नॉट बट इफ योर टारगेट्स आर रियली हाई यू मे वांट टू बी विद समवन हु कैन सॉर्ट ऑफ पुश यू इट्स सो सी कोचिंग इन माय ओपिनियन दैट इज नॉट जस्ट अबाउट कि तुमको कंटेंट किसी को भी चाहिए यू कैन पिंग मी आई हैव 2-3 GB ऑफ फ्री कंटेंट अवेलेबल जिसमें तुमको सब कुछ मिल जाएगा क्वांटल आरडीएवीएस बट देन यही मिस्टेक्स होता है लोगों को लगता है कि यार कोचिंग इज जस्ट फॉर कंटेंट इफ यू वांट टू ज्वाइन अ कोचिंग ओनली फॉर कंटेंट योर थॉट प्रोसेस इज नॉट राइट कोचिंग इन माय ओपिनियन It should be more about कि यार that constant push क्योंकि of course बहुत ही ups and downs आएंगे right you would of course need a mentor to talk to ठीक है तो जब भी coaching decide करते हो ये चीजें देख लेना कि यार तुम्हारे पास कोई बंदा है जिसको तुम रात में 2 बजे भी तुमको problem हो रही panic हो रही you have a doubt you can of course call him not just put it in a group box जहाँ पे सारे बच्चे होंगे but also directly you should be in touch with a mentor that is very important as an aspirant ठीक है तो वो constant push डाउन होगा दे शुड बी समवन टू चेज यू भाई यतेंद्र तुमने ये वाला क्वेश्चन किया नहीं किया हैव यू डन टुडेस टारगेट हैव यू सॉल्व दोस 20 क्वेश्चंस सो इफ देयर इज समवन बिहाइंड मी हु आस्क मी कि भाई तूने किया नहीं किया तो वो मुझे मोटिवेशन रहता है एंड दैट आल्सो कीप्स मी रिमाइंडिंग कि भाई मुझे ये चीजें करनी है आज के लिए सो दिस इज अनदर फैक्टर ओके एक्सेस टू क्वालिटी कंटेंट लाइव सेशंस अगेन पीपल आस्क मी सेल्फ प्रिपरेशन के लिए क्या होना है अरुण शर्मा कैन बी अ गुड स्टार्ट अगर तुमको तैयारी शुरू करनी दैट इज अ डिसेंट स्टार्ट बट दैट विल नॉट सफाइस दैट इज नॉट इनफ आई थिंक पीपल हु हैव टेकन कैट इन द पास्ट कैन इनफैक्ट शेयर देयर एक्सपीरियंस बट इन माय एक्सपीरियंस एनी बुक डज नॉट कवर दोज शॉर्टकट्स
रीसेंट जो आई थिंक कैट 2015 से एलआरडीआई का लेवल हैज बीन रियली डिफिकल्ट, तो अरुण शर्मा वाली बुक्स डू नॉट कवर इट. वहां पे तुमको बेसिक वेरिएशन मिल जाएगा दैट हाउ डू यू मेक ए टेबल, तुम चार्ट को कैसे एनालाइज करते हो, बट देन आजकल इतने चार्ट्स वाले क्वेश्चंस आते नहीं टू बी वेरी ऑनेस्ट, राइट. वो जो मिक्स डीआई होते हैं डीआई बेस्ड लॉजिक, वो वाले वेरिएंट्स नहीं मिलेंगे किसी भी बुक में. हेंस आई एम सजेस्टिंग बुक करना है रेफर टू एनी बुक टू स्टार्ट. कोई भी टॉपिक को करने से पहले मे बी स्पेंड से 2 hours विद दैट बुक सो दैट यू सॉर्ट ऑफ गेट अ सेंस कि यार इस टॉपिक में क्या है, बट देन उसके आगे तुमको बिल्डअप तो डेफिनेटली करना पड़ेगा. यू कैन नॉट ओनली रिलाई ऑन बुक इफ यू आर रियली टारगेटिंग. और बुक के बाद मॉक्स दोगे तो वो डिफरेंस तुमको लग जाएगा. तुम पूरा बुक करके भी दे लोगे बट मॉक्स में यू विल एंड अप विद 70-75-80-85% है एंड दैट इज नॉट द टारगेट, राइट. सो द आइडिया शुड बी स्टार्ट विद अ बुक, स्टार्टिंग एटलीस्ट 1.5-2 घंटे दो बुक्स को, ठीक है. बुक्स में टाइम स्पेंड करो, लर्न कि उस टॉपिक में क्या है, मेन थीम क्या है, एंड उसके बाद रेफर टू जहां भी तुम ज्वाइन करते हो मार्केट सेशंस, एडवांस सेशंस, शॉर्टकट जो सोर्सेज मैंने बताया उन सबको भी रेफर करो इन योर प्रिपरेशन, ओके. डोंट ओनली रिलाय ऑन बुक्स, ओके. तो यतेंद्र वो क्वेश्चंस देखो एक किसी बुक में अवेलेबल नहीं है एंड यहाँ पे प्रोबेबली यू विल हैव टू ज्वाइन समवेयर. मैंने कुछ क्वेश्चंस डाल दिए वेबसाइट पे बट अगेन दैट मे नॉट बी इनफ. वहां पे वो स्ट्रेटेजी वो सारी चीजें नहीं, वहां पे क्वेश्चंस हैं एंड देन सॉल्यूशंस हैं, आंसर्स हैं, तुम उससे समझ सकते हो. वहां पे अच्छे लेवल ऑफ क्वेश्चंस ऑलरेडी है, बट देन जो शॉर्टकट्स होते हैं ये सारी चीजें इज मोर लाइक तुमको लाइव ही बताई जा सकती है. जो मैं आज मैंने आज के सेशन में कुछ क्वेश्चंस डाले भी है ना फॉर योर रेफरेंस. सो नेक्स्ट थिंग इज एक्सेस टू अ मेंटर. बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैं ऑलरेडी समझा चुका हूँ. फोकस नॉट डिस्ट्रैक्टेड, इसलिए भी कोचिंग इंपॉर्टेंट होती है कि यार देर शुड बी समवन हु कैन कॉन्स्टेंटली पुश यू कि भाई ये चीजें करनी है, डिस्ट्रैक्ट मत करो, दिस शुड बी योर शेड्यूल, इसके बाद ये करना है. ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट होती है टू कीप यू डिसिप्लिन्ड फॉर योर प्रिपरेशन. सेम थिंग, पूरा ट्रेजेक्टरी क्लियर होना चाहिए कि अभी से लेकर मुझे नवंबर तक क्या करना है. ऐसा नहीं कि भाई मैं पहले ये टॉपिक करूंगा उसके बाद देखी जाएगी कि आगे क्या करना है. नहीं, यू हैव टू हैव अ प्लान कि मुझे अभी से लेकर नवंबर तक क्या करना है, ओके. एंड अनदर इंपॉर्टेंट थिंग, इफ देर इज फॉर एग्जाम्पल इफ देर इज सम इंजीनियर, the quant is absolutely great, good, but section has to be balanced. ये बहुत ही common mistakes होता है कि जिसका quant अच्छा होता है they just keep on focusing on quant. ऐसा नहीं होना चाहिए. Your all the three sections have to be balanced. See, I'll just give you an example. A student who scored 98, 98, 99 in all the three sections, his overall percentile will be like really great, 99.6, 99.7 के आसपास, right? Versus a student जिसका मान लो एक section में what 75, 80 से कम आया तो B school call ही नहीं आएगा, right? से 82-83 है, बाकी दो में बहुत ही ज्यादा है, उसका ओवरऑल परसेंटाइल कम होगा एज कम्पेयर टू दैट पर्सन जिसका सेक्शनल इज बैलेंस्ड. सो अ बैलेंस्ड सेक्शनल ऑलवेज लुक ग्रेट एंड दैट इज एंड दैट विल गिव यू अ लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस. सो मेक श्योर कि सारे सेक्शंस बैलेंस्ड हो, सिर्फ एक दो सेक्शन से काम नहीं चलेगा, ओके. सो यस, मनी ऑफकोर्स रहता है बट एक कितना इन्वेस्ट करना, आई डोंट थिंक एनी कोचिंग, एनी गुड कोचिंग ऑफकोर्स अगर तुम ऑफलाइन वगैरह ज्वाइन करते हो आई बिलीव इट चार्जेस यू 50-60,000, उसकी नीड नहीं होती. बट हाँ, ऑनलाइन का फीस इज समवेयर अराउंड 19,000-20,000 के अंदर मिल जाता है तुमको. सो दैट इज जस्ट अ रफ एस्टिमेट कि कितना कोचिंग चार्जेस करते हैं, तो इसके बेसिस पे यू कैन डिसाइड. अगर कोई 20,000 से ज्यादा चार्ज कर रहा है प्रोबेबली थोड़ा सा ज्यादा चार्ज है. 20,000 के कम है, इट इज डिसेंट गिवन कि वो लोग फिर तुमको क्या दे रहे हैं उसके बेसिस पे प्राइस विल चेंज 2-3 हज़ार के मार्जिन से, राइट. बट वो फैक्टर नहीं होना चाहिए, फैक्टर ये होना चाहिए कि क्या तुम्हारे पास इन सब चीजों का एक्सेस है या नहीं, ओके. सो विद दिस लेट मी मूव ऑन टू द नेक्स्ट स्लाइड. And here I'll just take 1 minute to introduce PrepZone. ठीक है, whatever coaching you join, I'll just give you some information कि what will be your journey if you are a part of PrepZone. ठीक है, so this is just again यही वो है कि जब मैंने time join किया था, I sort of realized कि यार मुझे वो personalized mentor नहीं मिल रहा है. मैंने भी एक coaching join करी है, but मुझे एक mentor assign नहीं है. I have to wait for my classes to happen so as to ask my doubts, and that was like a pain point for me. ठीक है, plus जब मैं time में as like you know a faculty भी था और 2-3 दूसरी प्लेसेस पे भी था, मुझे ये चैलेंज फेस हुआ कि यार आई डोंट इवन नो माय स्टूडेंट्स, राइट. सो फॉर एनी गुड फैकल्टी और ए गुड मेंटर इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर हिम टू नो स्टूडेंट्स बाय फेस. अगर वो छोटे बैच साइज में पढ़ा रहे हैं एंड दैट्स व्हाई बैच साइज कम्स इनटू पिक्चर, कि अगर बैच साइज छोटा है ही वुड नो यू कि यार भाई अंकुर है, उसका सिर्फ वर्बल अच्छा है, उसका क्वांट अच्छा नहीं है. सो यू कैन ऑलवेज व्हेन यू स्पीकिंग टू हिम यू कैन ऑलवेज गाइड हिम अकॉर्डिंगली कि इसका अगर ये सेक्शन वीक नहीं है सो दिस इज व्हाट आई शुड गाइड हिम. अभी आई थिंक आई हैव स्पोकन टू some of you, I believe, मैंने तुमसे फोन पे बात करी. So my always first question is like, what's your profile? Because कोई भी guidance, कोई भी strategy random नहीं हो सकती कि तुम एक single strategy सबको दे रहे हो. अगर वो हो रहा है then it's slightly fraud, है ना. It has to be like very much personalized. People to people it will depend.
तुम्हारा क्या अच्छा है, तुम्हारा बैकग्राउंड क्या है, तुम इंजीनियर हो नहीं हो, एट व्हाट लेवल आर यू ऑन ए स्केल ऑफ 10, उसके बेसिस पे ही विल बी एबल टू गिव यू स्ट्रेटजीज एंड सजेशंस. एंड दैट्स वेयर वी गाइस कम इनटू पिक्चर, क्योंकि हमारा बैच इज लाइक वेरी वेरी स्मॉल, 25 बच्चों से ज्यादा हम एक बैच में नहीं लेते, एंड देन लाइक वी ओनली रन वन बैच एट अ टाइम, एंड दैट्स व्हाट हेल्प्स अस टू गिव दीज रिजल्ट्स जो आई थिंक लास्ट 3-4 साल में है, एब्सोल्युटली फिनोमिनल. ओके, एंड ऑफ कोर्स another advantage is like we are not just into cat because we and the entire team have lived the entire mba journey by ourselves, so you can see ki humko sab cheeze pata hai ki yaar mba ke pehle kya hona hai, baad mein kya hona hai, loan kya leni hai, job kis type ki lagti hai, once you are into a b school case competitions mein kaise lena hai, internship mein kya challenges aate hain, gdpi kya hona hai, profile building kya hota hai. So we are not just into cat, we are like into this entire end to end mba journey, cat with gdpi, फिर सीवी रिव्यूज कराना है, फिर प्लेसमेंट प्रिपरेशन करनी है, फिर इंटर्नशिप्स करनी है, फिर लैटरल प्लेसमेंट्स होगी, फिर तुम्हारा वंस यू आर आउटसाइड ए बी स्कूल यू मे वांट टू स्विच योर जॉब्स. तो इट्स मोर लाइक अ कम्युनिटी वेर यू स्टैंड विद अस एंड यू आर लाइक इन कॉन्स्टेंट टच विद अस राइट फ्रॉम योर टाइम ऑफ रजिस्ट्रेशन एंड लाइक फॉर एवर. ऐसा नहीं कि 4 महीने का बैच हुआ, यू जस्ट पे एंड देन फॉरगेट. दैट इज नॉट पे एंड फॉरगेट इज नॉट आर मॉडल ऑफ रनिंग इट. इट्स मोर अबाउट बिल्डिंग दैट सॉर्ट ऑफ कम्युनिटी. सो अगेन दिस इज स्टार्ट फ्रॉम लास्ट ईयर. So last year in our GDPI program, we had around 150 students, out of which 147 students converted at least one B school. So roughly a 97-98% conversion results. Of course, it is important for you to also see the results before deciding anything. And on the left hand side, I have put CAT results. I'll just talk about it. So this is like CAT 2020 ka results. The reason why I am talking in terms of percentages, I believe absolute numbers don't make sense. Because if your batch size is small, hai, तो इट हैज टू बी परसेंटेज. बहुत जगह एक कॉमन मिस्टेक होती है एज एन एस्पिरेंट व्हेन यू डिसाइड, डोंट फोकस कि यार अगर कोई कह रहा है कि भाई मेरे 100 बच्चों ने 98 परसेंटाइल प्लस लाए, डोंट फॉल इनटू दैट ट्रैप. 100 कितने में से है, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एज एन एस्पिरेंट टू नो कि व्हाट इज दैट बेसलाइन. सो ऑलवेज टॉक इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज. यार अगर बैच 5000 का है, 5000 में से 100 बच्चे हो रहे हैं, तो कोई बड़ी बात नहीं है कितना परसेंट हुआ है, इट्स हार्डली 2%, राइट. So always talk in terms of percentage and not in terms of absolute numbers. By the way, this is something that you would also learn as you're doing an MBA, plus once you're out of a B school. कि हमेशा absolute numbers, कभी भी तुम funding के लिए जाओगे, investments के लिए जाओगे, अपनी job में कोई boss को presentation कर रहे हो, you always talk in terms of percentage and not in terms of absolute numbers. Okay? So just a stats and some of the top students जो last year के थे, इन सब का details. क्या रिजल्ट्स था, कौन से बच्चे थे, व्हाट दे हैव टू से अबाउट अस, ऑल ऑफ इट मैंने आज नहीं कवर किया, वो सब तुम वेबसाइट पे जाके तुमको वेबसाइट एक्सप्लोर कर लो, यू विल गेट ऑल ऑफ इट बाय prepzone.com पे कि कितना परसेंटाइल है, व्हाट स्टूडेंट्स हैव टू से एटसेट्रा एटसेट्रा, राइट. तो ये तो था कैट का, एंड देन दिस इज एबीसी. तो जो मैं ये 150 बच्चे बता रहा हूँ, तो ऐसा नहीं है कि ये बच्चे कोई रैंडम कॉलेज में गए थे लाइक ग्रेट लेक्स ऑफ इंस्टीट्यूट मैनेजमेंट और मे बी सम रैंडम माइका एटसेट्रा एटसेट्रा टाइप ऑफ कॉलेज. आउट ऑफ 150 स्टूडेंट्स डायरेक्टली वेंट टू IIM ABC. And these are their profiles in the stats. So I think maine jo ek example liya tha that you can recall, Kruti Jain was the name that I mentioned, right? So she is that student who was a NIFT student and she currently went to IIM Bangalore. NIFT ki thi, arts ki bachchi thi, bahut hi normal si profile thi. Still she is currently sitting at IIM Bangalore, which should give a lot of push to all the aspirants who are not engineer here. Ki engineering hona zaruri nahi hai. You can still do it. Okay? So that's the idea. Now, before I start, before I share some batch ke questions, let me ask some of the CAT type ke questions. Kis type ke questions aate hain? Then what is the difference? Why is it very important for you to learn shortcuts to be able to solve questions faster? Okay, so we'll just solve a couple of questions and then I'll share the batch details. Okay? Fair. Mridul, absolutely great. I'll just give you 5-6-7-8 questions karte hain. I think question to hum karna hi chahiye as an aspirant. It's very important for you. So this will be more like a demo for you to know ki preparation kaise karna hai aur yahan pe kaisi classes kis tarike se hogi. It will be equally interactive. Lambi classes hogi, raat mein classes hogi, right? So for example, Anil, great. Mridul, good. Yaar, do bachcho ne already solve kar liya hai. Again, the idea here is not to judge you because I know many of us will just start. But the idea here is, या सेवंथ ईयर का कंपाउंड इंटरेस्ट गिवन है, एट ईयर का कंपाउंड इंटरेस्ट गिवन है, मुझे रेट परसेंटेज निकालना है. वन वे इज मैं फॉर्मूला लगाऊंगा कि कंपाउंड इंटरेस्ट इज व्हाट, अमाउंट माइनस इंटरेस्ट, राइट. अमाउंट इज व्हाट, पी इनटू 1+R. बाय द वे, इज देयर एनीवन हु डज नॉट नो व्हाट इज सिंपल इंटरेस्ट एंड कंपाउंड इंटरेस्ट, एनी स्टूडेंट? और मे बी इफ देयर इज समवन हु कैन एक्सप्लेन मी द डिफरेंस, लेट्स सी कौन इतना
extroverted and confident who can explain me the difference between simple interest and compound interest? Any student, come on, just try. Just unmute yourself and speak up. Come on, main itna bol raha hu, just okay, Jatendra, which is fine. At least try karo. Simple interest to pata hota hai, hum log bachpan mein bhi padhte hai, right? Ki simple interest. Sir, the major difference is in simple interest, the interest rate per year won't change. Like if 1 year is 100 rupees, second year is 100 rupees, like the principal amount won't change. But in compound interest, each and year, if you are compounding annually, if then each year, the principal amount will change. That's the major difference. Okay, Shakir. I think absolutely great. You have sort of explained it for everyone's, for everyone else's understanding. I'll just give you one example. See, तुम लोगों के पास 100 रुपए है, ठीक है? Say for example, you have 100 rupees. तुम बैंक में गए, ठीक है? बैंक ने बोला कि यार 10% इंटरेस्ट पे मैं तुमको पैसा दे दूंगा वापस, राइट? तो बेसिकली यू हैव इन्वेस्टेड रुपीज 100, सो 100 बिकम्स योर प्रिंसिपल अमाउंट. योर रेट ऑफ इंटरेस्ट इज 10%. तुम्हारे पास दो मैकेनिज्म होगी, एक होता है सिंपल इंटरेस्ट, एक होता है कंपाउंड इंटरेस्ट. सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है? सिंपल इंटरेस्ट इज लाइक फिक्स्ड. सिंपल इंटरेस्ट इज पी इनटू आर इनटू टी बाय 100, व्हिच इज की रेट है तुम्हारा 10% पर एनम, मतलब हर साल तुम्हारे प्रिंसिपल पे तुमको 10% इंटरेस्ट मिलेगा, व्हिच मींस 10% ऑफ 100. एंड यहाँ पे लाइक इट इज एब्सोल्युटली फिक्स्ड, व्हिच मींस फर्स्ट ईयर तुमको 10 रुपए मिलेंगे, सेकंड ईयर में भी तुमको 10 रुपए मिलेंगे, थर्ड ईयर में भी तुमको 10 रुपए मिलेंगे. क्यों? क्योंकि तुमने 100 रुपए हमारे पास इन्वेस्ट करे, ठीक है? सो सिंपल इंटरेस्ट इज लाइक अ फिक्स्ड इंटरेस्ट, हर साल में तुमको एक साल में 10-10 रुपए मिलेंगे, व्हिच मींस तुम्हारा अमाउंट कितना हो गया. तुमने अगर 100 रुपए इन्वेस्ट किया तो आफ्टर 1 ईयर योर अमाउंट एक्चुअली बिकम्स 100+10, राइट? व्हिच इज 110. अब कंपाउंड इंटरेस्ट में क्या होता है? कंपाउंड इंटरेस्ट में भी यही रहता है कि पहले साल तो तुम्हारा प्रिंसिपल कितना है, 100 है, तो 100 पे तुम्हारा 10% मिला, विच इज 10 रुपीज, विच मीन्स योर अमाउंट बिकम्स 100+10 इज इक्वल्स टू 110. बट द मेजर डिफरेंस स्टार्ट्स कमिंग फ्रॉम द सेकंड ईयर. सेकंड ईयर में क्या हो रहा है? सिंपल इंटरेस्ट सेम है कि तुम्हारा इंटरेस्ट तो हमेशा 10% 100 पे लगेगा, यहाँ पे तुम्हारा हमेशा इंटरेस्ट प्रिंसिपल, इनिशियल प्रिंसिपल पे लगेगा, विच मीन्स एवरी ईयर यू विल हैव द सेम इंटरेस्ट ऑफ ₹10, विच मीन्स योर अमाउंट विल ऑलवेज बी 110. सेकंड ईयर में अगर मैं बात कर रहा हूँ, इट इज 110 पे तुम्हारा 10 रुपए ऐड हो जाएगा, सो योर अमाउंट विल एक्चुअली बिकम 120. बट अगर कंपाउंड इंटरेस्ट में क्या होगा? कंपाउंड इंटरेस्ट में द पॉइंट इज, सी 110 तो तुम्हारे पहले से ही थे, राइट? अब जो 10% रेट लग रहा है, दिस 10% विल बी अप्लाइड ऑन द लास्ट ईयर्स का अमाउंट, राइट? व्हिच मींस दिस 10% विल बी अप्लाइड ऑन 110 एंड नॉट ऑन 100, व्हिच मींस दिस विल बी ₹11, एंड हेंस कंपाउंड इंटरेस्ट इज लाइक ऑलवेज ग्रेटर देन इक्वल्स टू प्रिंसिपल इंटरेस्ट. And hence, तुम्हारा सेकंड ईयर का अमाउंट हो जाएगा 120. Okay? So this is the pattern in which it works. Now, for example, अगर जैसे कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में पूछा है, उसने 2 साल के कंपाउंड इंटरेस्ट दे दिया, राइट? तो अगर यहाँ पे तुम कंपेयर करो, क्या है यहाँ पे तुम्हारा इंटरेस्ट कितना है? 110 तुम्हारा अमाउंट है, प्रिंसिपल तुम्हारा 100 रुपए था, तो तुम्हारा इंटरेस्ट कितना हुआ? 10 रुपए. अगर तुम सेकंड ईयर की बात कर रहे हो तो तुम्हारा इंटरेस्ट कितना हो रहा है? यू नो, तुमको 11 रुपए का इंटरेस्ट मिला, राइट? विच मीन्स अगर तुम 2 साल के डिफरेंस की बात करो, तो सी डिफरेंस बिटवीन द कंपाउंड इंटरेस्ट ऑफ फर्स्ट ईयर एंड सेकंड ईयर क्या है? वो इसेंशियली है कि यार जो मेरा फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट था, उस पर तुमने वापस से इंटरेस्ट लगा दिया, विच इज नथिंग बट, अगर इन दोनों का डिफरेंस देखोगे, डिफरेंस इज वॉट, 11-10, विच इज नथिंग बट 1. सो ये 1 आ कहां से रहा है? ये 1 आ रहा है कि तुम्हारा 10% का जो इंटरेस्ट था, दिस 10% इज एक्चुअली अप्लाइड ओवर द बेस इंटरेस्ट, विच इज ₹10. सो 10% ऑफ 10 बिकम्स 1, एंड हेंस दिस इज द वैल्यू दैट यू गेट. अगेन जस्ट अ फंडामेंटल, इसके ऊपर पूरा 2 घंटे का सेशन लगता है, बट जस्ट a brief that I wanted to give, which means इस question में तुमसे क्या पूछा है? Seventh year का compound interest given है 860, eighth year का given है 946. By the way, इस type का question इस बार CAT में भी आया है, and बहुत बच्चों ने वही traditional method से 2-3 मिनट waste किए. Hardly ये question 30 seconds का था, अगर तुमने अच्छे से चीजें पढ़ी होती तो, जो book में available नहीं होती, right? जो हम लोग like class में advanced workshops में कराते भी. तो यहाँ पे क्या करना है? 2 साल का compound interest का difference कितना है? It is nothing but 946 minus 860. It is what? 86 rupees. 40+46, ₹86 का तुम्हारा डिफरेंस आ रहा है. डिफरेंस कैसे आएगा? हमने अभी देखा, डिफरेंस इज नथिंग बट आर परसेंट ऑफ योर लास्ट ईयर इंटरेस्ट, विच मीन्स ₹860 पे ₹86 का तुमको इंटरेस्ट मिल रहा है. सो योर रेट हैज टू बी 86/860, विच इज नथिंग बट 10%. अगेन मैंने बहुत ही सिंप्लीफाइड लैंग्वेज में अभी समझाने का ट्राई किया है. इसके ऊपर अगर तुम्हारा बेस नहीं है, इफ यू हैव नॉट स्टार्टेड, डोंट वरी, ये सब चीजें कवर होगी इन द सेशंस. ओके, समझ में आया? बाय द वे, हाउ मेनी ऑफ यू were able to understand कि मैंने क्या किया अभी, कि ठीक है 10% क्यों आया, 10% कहां से आया?
just see yes yes or no samajh mein aaya nahi aaya what is it Saket, Dipanjan, good others come on at least start interacting good Bhadwaj, good Koena. That's great yeah if you are able to understand even without your preparation this is absolutely great ye is saal cat mein question aaya tha and people followed the traditional method and they ended up wasting 3-4 minute in this question okay another sample question P takes 15 days, Q takes 21 days to complete a work. Okay? And Q started the work after some days and P joined him and they both finished the work in 14 days. After how many days did P join Q? Okay. Yatindra, that's absolutely okay. Tumne abhi preparation start nahi kiya, isliye ho raha hai. Ye sab cheeze detail mein samjhai jayegi. Do not worry. Again, abhi yahan pe The idea is not to solve it. मैं एक बार rough बता देता हूँ कि ये question मैंने क्यों add किया आगे क्योंकि arithmetic बहुत ही important है और जब हम books से refer करते हैं ना तो books में हमको वही मतलब traditional method सिखाया जाता है मृदुल absolutely great यार you are doing a wonderful job answer is correct तो यहाँ पे क्या करते हैं कि P को 15 days लग रहे हैं Q को 21 days ले रहे हैं हम equation बनाएंगे कि ठीक है 21 days अगर P 15 days में एक यूनिट काम करता है सो P एक दिन में 1/15 करेगा Q एक दिन में 1/21 करेगा we'll make some complex equation and solve it that is a way इसमें तुम्हारा 2.5-3 मिनट लग जाएगा अनदर स्मार्टर वे इज कि हमेशा जब तुम मे बी आई एम नॉट श्योर तुम लोग समझ पाओगे नहीं समझ पाओगे बिकॉज अभी हमने प्रिपरेशन स्टार्ट नहीं किया बट ठीक है आई विल जस्ट गिव इट अ हिंट तो बेस्ट वे ऑफ अप्लाइंग ऑफ सॉल्विंग एनी टीएचडी क्वेश्चन इज द एलसीएम मेथड जो हम लोग बताते हैं जो यूजली तुमको बुक्स में नहीं मिलेगा बट ठीक है अगेन वन ऑफ अ यूनिक मेथड दैट वी ट्राई टू फॉलो कि एलसीएम मेथड क्या कहता है कि यार अगर एलसीएम मेथड सेज दैट यू ऑलवेज ट्राई टू अज्यूम द वर्क टोटल वर्क को कुछ अज्यूम कर लो कि यार 100 यूनिट काम है या 200 यूनिट काम है एंड नाउ हाउ डू यू अज्यूम इट यू जस्ट टेक इट एज एन एलसीएम ऑफ द टाइम दैट इज गिवन टू यू व्हिच मींस एलसीएम ऑफ 51.21 शुड बी द टाइम अगेन ये मैं सिर्फ शॉर्टकट बता रहा हूँ ठीक है एलसीएम ऑफ 15.21 शुड बी योर टोटल वर्क यूनिट्स अगेन दिस इज जस्ट एन अजम्पशन ओके दिस शुड बी योर टोटल वर्क सो कैन यू गाइस टेल मी व्हाट इज द एलसीएम ऑफ 15.21 एलसीएम कैसे निकालते हैं बताओ मुझे एक कमेंट में लेट्स सी हाउ मेनी ऑफ यू एटलीस्ट नो कि एलसीएम मेथड क्या होता है एलसीएम इज व्हाट 15 इज व्हाट 3 इनटू 5 राइट 21 इज व्हाट 3 इनटू 7 एलसीएम निकालना है दो नंबर्स का जो चीजें कॉमन है उसको बाहर लिख लो व्हिच मींस यू विल राइट 3 हियर देन एलसीएम ऑफ 5.7 इज नथिंग बट 5 इनटू 7 व्हिच मींस 7 5s आर 5 3s आर 15 15 7s आर 105 सो योर एलसीएम बिकम्स 105 अनिल गलती करिए 315 नहीं होगा इट विल बी 105 ओके अब तो चीजें बहुत इजी है एक बार ये मेथड सीखे देन यू कैन सॉल्व एनी क्वेश्चन ऑफ टीएचडी यूजिंग दिस क्वेश्चन मेथड विद इन 30 सेकंड्स अब क्या करना है तुमने अज्यूम कर लिया कि टोटल वर्क कितना 105 यूनिट्स है व्हिच मींस एंड क्वेश्चन में क्या गिवन है कि पी टेक्स 15 डेज टू कंप्लीट 105 यूनिट्स व्हिच मींस पी एक दिन में कितना काम करता है बताओ पी को 15 दिन लगते हैं 105 यूनिट काम करने में तो पी एक दिन में कितने यूनिट काम करेगा बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है एवरीवन Give it a shot and stay. इसके बाद बहुत ही कुछ important slides आने वाली for your interest. So stay by the end of the session. ठीक है? Don't try to drop off क्योंकि अभी तो चीजें I think थोड़ी सी start हुई है. अभी तक मैंने सिर्फ ज्ञान दिया था. Now comes the major journey. Great. Not everyone is able to answer. Only Mridul is able to answer. Great Mridul, I think you are correct. P को 15 दिन लगते हैं 105 यूनिट करने में विच मीन्स एक दिन में P करेगा 105/15 विच इज नथिंग बट 7 यूनिट्स वर्क सिमिलरली Q विल डू व्हाट 105/21 विच इज नथिंग बट 5 यूनिट्स ऑफ वर्क दिस इज व्हाट P एंड Q डज पर डे राइट अभी तुमको क्वेश्चन में गिवन है कि यार पहले Q स्टार्ट करता है एंड उसके बाद P ज्वाइन करता है राइट इसका मतलब क्या हो रहा है तुम्हारा डायग्राम कुछ इस तरीके से कि दिस इज वेयर Q स्टार्ट्स वर्किंग एंड देन आफ्टर सम टाइम P ज्वाइन स्टार्ट डूइंग द वर्क एंड फाइनली दे आर एबल टू डू द वर्क In what 14 days is what given to you, right? Which means, agar aur tumko pata hai ki total what is work is 105 units. So now you just have to do ki Q is essentially working for 14 days and Q works 5 units per day, which means 14 din mein Q will finish what 70 units of work, which is simply 14 into 5, which means total work was 105. Q ne 70 units kaam kar liya hai, bacha kitna? Bacha 35, which means P will have to do 35 units of work. और तुमको पता है कि P एक दिन में कितना करता है 7 यूनिट काम करता है विच मींस P को टोटल 5 दिन लगेंगे काम करने के लिए राइट विच मींस पीछे से 5 दिन लगेंगे
तो 14th डे उसने काम किया है, 13th काम किया है, 12th काम किया है, 11th काम किया है, 10th काम किया है, which means 9 दिन के बाद उसने ज्वाइन किया होगा 10th डे से. सो द आंसर इज डायरेक्टली 9 विदाउट यूजिंग द इक्वेशन. एंड वंस यू मास्टर इट ना, तो तुमको लगेगा यार कैलकुलेशन बहुत ही इजी हो गई, यू विल स्टार्ट सॉल्विंग क्वेश्चन विद इन सेकंड्स. ओके, बाय द वे ऑल ऑफ इट गेट्स कवर्ड इन द एडवांस्ड वर्कशॉप्स एज वेल, सो डोंट नीड, यू डोंट हैव टू वरी एट ऑल. ठीक है, अगेन सम ऑफ द examples I wanted to give, but I think in the interest of time, I will try skipping it for now. ये सारी चीजें होगी क्लास में, so don't worry. Again, some of the tricky questions which looks difficult, और ये questions वो है जो तुमको कहीं book में नहीं मिलेगा. इसलिए book से prepare करोगे, सिर्फ book से, तो थोड़ी सी problem होती है क्योंकि ये सारे variation तुमको मिलेंगे नहीं वहाँ पे, right? So again, I'll skip it for now. ठीक है, लेट मी इन द इंटरेस्ट ऑफ टाइम आई विल डायरेक्टली जंप ऑन टू द मेन थिंग कि बैच वन इफ यू आर रियली प्लानिंग एंड बिकॉज तुम लोग को इंटरेस्ट हो तो बैच वन क्यों नहीं, किन बच्चों को ज्वाइन नहीं करना चाहिए, मैं पहले एक्सपेक्टेशन सेट कर देता हूँ सो दैट यू डोंट वेस्ट योर मनी एंड टाइम एंड वी डोंट वेस्ट आर एफर्ट्स एज वेल. इफ यू आर समवन जिसको मेंटर की इंटरफेरेंस पसंद नहीं है तो भाई बैच वन ज्वाइन मत करो क्योंकि यहाँ पे बहुत इंटरफेरेंस होने वाली है. यहाँ पे राइट फ्रॉम दिसंबर टिल नवंबर पर्सनली मैं तुमको मेंटोर ही करता हूँ, तो अगर काम नहीं करोगे तो स्कोल्डिंग भी पड़ेगी, काम करोगे तो अच्छा भी होगा और डेली तुमको मैसेजेस आएंगे ये करो करो करो, तो बहुत ज्यादा इंटरफेरेंस यहाँ पे रहता है मेंटर का. तो इफ यू आर समवन हु वांट्स टू वर्क अलोन, मेंटर मुझे नहीं चाहिए, तो आई थिंक प्रोबेबली बैच वन इज नॉट फॉर यू. तुमको लगता है कि मुझे कन्वेंशनल मेथड से करना है, इफ यू आर रियली नॉट ओपन टू लर्न न्यू बेस, यू आर लाइक सो स्टबर्न कि भाई मुझे तो आता है ये मेथड, मैं उसी मेथड से एग्जाम करूंगा, प्रोबेबली नॉट ए गुड वे, क्योंकि यहाँ पे हम थोड़े से अनकन्वेंशनल मेथड्स भी ट्राई करते हैं क्योंकि आइडिया इज to solve questions faster and you should be able to solve it. तो ऐसा भी होगा क्लास में अगर तुम कन्वेंशनल मेथड से करोगे एक बार सिखाने के बाद तो डांट भी पड़ेगी कि भाई जो अभी सिखाया है ट्राई टू अप्लाई दैट पर्टिकुलर मेथड एंड नॉट जस्ट द कन्वेंशनल मेथड. ओके, ये मैं ऑलरेडी बताई है, अगर ईगो है ज्यादा की यार मेंटर मुझे कैसे डांट सकता है तो प्रोबेबली ये नहीं. यहाँ पे भी ट्राई टू वर्क एज ए फैमिली, आई विल बी लाइक अ मेंटर, सो आई विल कंसीडर यू एज अ पार्ट ऑफ द फैमिली, तो मैं स्कोल्डिंग भी करूंगा इफ यू डोंट डू थिंग्स वेल इन टाइम. इसलिए वो कॉन्स्टेंट पुश के लिए ये चीजें भी एक्सट्रीम में आती है, सो यू हैव टू बी well, like you know, properly ready for it. Okay, individualistic, if you don't want to really indulge in group activities, yahan pe kuch group events bhi hote hain. For example, VRC ke liye dekho, reading is one thing, tumne pad liya, samajh mein aa gaya, but then what is more important is you have to have a group. Group mein ek RC ya ek article tumko milega daily, jo tum discuss karoge ki is article ka central message ye hai, is article mein this is what author really needs to convey, is article ka matlab ye, aur ye starting mein ek do mahine mein regress hoga. So if you are someone इसको individual पढ़ना पसंद है, probably ये नहीं होगी क्योंकि VRC in my opinion cannot be improved सिर्फ खुद से पढ़ के. उसमें discussion बहुत जरूरी है, उसमें you need to be corrected कि यार मैंने गलत क्या सोचा, मैंने क्यों गलत समझा, वो correction initial stage पे बहुत ज्यादा जरूरी है. Late फिर बहुत late हो जाते हैं. Okay, too lazy to stretch yourself, you can see me sitting here for what, 2 hours on a Saturday when I have other important things to do. तो जो मेरे एडवांस्ड वर्कशॉप्स होंगे, दीज आर लाइक लॉन्ग वर्कशॉप्स, आई टेक इट ऑन वीकेंड्स एंड देन आई स्पेंड व्हाट 6 hours 7 hours एंड आई एम सिटिंग देयर विद यू लाइव स्पीकिंग प्रोबेबली 10x देन व्हाट यू गाइस विल हैव टू स्पीक. तो इफ आई कैन डू इट, आई विल एक्सपेक्ट एवरीवन ऑफ यू टू बी एबल टू स्ट्रेच योरसेल्फ. ओके, सो इफ यू आर समवन जिसको लगता है भाई नहीं होगा, मेहनत नहीं होगी, तो प्रोबेबली टाइम वेस्ट करने से मतलब नहीं, राइट? गिव अप तो बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि इट्स अ लॉन्ग जर्नी. आई एम श्योर बीच में ऐसा टाइम आएगा कि यार बहुत फीलिंग आएगी कि सर नहीं हो रहा, कुछ समझ में नहीं आ रहा, क्वेश्चंस नहीं होते, असाइनमेंट्स नहीं होते, नंबर नहीं आ रहे, स्कोर नहीं आ रहा, बहुत कम आ रहा है, आई एम नॉट श्योर कैसे होगा, कैट आई विल जस्ट गिव अप. ऐसा करना है तो क्यों टाइम वेस्ट करना है, ना तुम्हारा ना मेरा, राइट? बिकॉज वी बिलीव कि अगर हम टाइम इन्वेस्ट कर रहे हैं, एफर्ट इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो रिजल्ट तो आना ही पड़ेगा, रिजल्ट आना चाहिए, वो आता है अगर इफ यू रियली फॉलो एवरीथिंग दैट इज डन. ओके, मनी सेंट्रिक तो मैंने बोल ही दिया कि ठीक है मनी सेंट्रिक ज्यादा नहीं होना है इसके लिए क्योंकि चीजें काफी इकोनॉमिकल है. मैं रिलीज करूंगा कि क्या कॉस्ट है क्या प्राइस इन द सब्सिक्वेंट स्लाइड्स, बट बिफोर दैट लेट मी टेक दिस टाइम टू शेयर दैट व्हाट इज गोइंग टू बी योर जर्नी फॉर द एंटायर नेक्स्ट वन ईयर इफ यू आर अ पार्ट ऑफ द बैच स्टूडेंट. मैं ओपन ग्रुप में रहूंगा बट देन आई मे नॉट बी एबल टू फोकस मच क्योंकि ऑफकोर्स यहाँ पे बैच स्टूडेंट्स के साथ मेरा ऑलमोस्ट डेली बेसिस पे इंटरेक्शन होता है एंड देंस आई मे नॉट बी वेरी मच अवेलेबल टू टॉक ऑफलाइन. ओके, तो फर्स्ट पार्ट इज, so I think all the students who have already registered or are about to register, I think this is a slide of your interest. The thing to note is classes will start very soon by December 2nd week, wo main abhi cover karta hu. Uske pehle main ye bata deta hu ki tumhara pure saal ka plan kya hai. Okay, so timelines will be this ki right from the moment we register, from the second week of December we'll start the batch, and the first phase of the batch is the interactive classes and the assignments. Okay, you can discuss it. So classes will happen in the night hours. Okay, एंड शुरू के 4-5 महीने से क्लासेस होगी, लाइव सेशंस होंगे. ओके, हर टॉपिक कवर किया जाएगा लाइव
with the faculty members in the classes, Quant, LRDA, BRC. Approximately तीन classes Quant की होगी, एक दो classes LRDA की होगी and एक classes BRC की होगी. Rough estimates में दे रहा हूँ, ठीक है? Batch size बहुत छोटा होगा, 20-25 बच्चों का ही हम batch लेंगे, उसके बाद batch will be over and second batch will start from April onwards. Okay? तो batch size छोटा होगा. इसीलिए timings flexible रहेगा, कोई issue है, कोई भी concern है, you'll be added to a WhatsApp group with faculty, with me and with all the students. You can put your doubts very openly there, ठीक है? तो जब क्लासेस होगी, क्लासेस में ऑफ कोर्स वीडियोस हैव टू बी ऑन, यू हैव टू स्पीक. कभी भी डाउट है फैकल्टी को उसी टाइम पे स्टॉप करो कि सर मुझे समझ में नहीं आया. 10 बार पूछो क्वेश्चन, अगर समझ में नहीं आ रहा आगे नहीं बढ़ने देना है. ऐसा नहीं होना चाहिए कि यार क्लास में कोई टॉपिक खत्म हो गया एंड तुमको समझ में नहीं आया. इफ दैट इज हैपनिंग दैट विल बी योर फॉल्ट एंड नॉट आर फॉल्ट. सो मेकिंग इट वेरी वेरी क्लियर, जहां पे नहीं आ रहा है स्टॉप इट. ये एक्सपेक्टेशन अक्रॉस फैकल्टी अक्रॉस टीम सेट है कि यार जब तक समझ नहीं आएगा हम आगे नहीं बढ़ेंगे. ओके, क्लासेस को टाइम में कवर करो, अटेंड करो लाइव, ताकि तुम्हारे डाउट्स क्लास में ही सॉल्व हो जाए. बहुत ही इंटरेक्टिव क्लासेस होगी जैसे ये होगी. ओके, डाउट्स तुम्हारे क्लास में ही सॉल्व करो ताकि कोई बैकलॉग नहीं बने. बहुत बच्चे ये भी गलती करते हैं, क्लासेस अटेंड नहीं करते, बाद में देखते हैं रिकॉर्डिंग्स, फिर अगले दिन कुछ हम हो गया, वो टॉपिक चले गया, 3-4 महीने टॉपिक गिव अप हो गया और बाद में जाके बच्चे नहीं कर पाते. तो ऐसा नहीं करना है, क्लासेस को टाइम पे ही कवर करना है. डाउट्स बनाने, नोट्स बनाने, क्योंकि नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं लास्ट के 2 महीने में. 2 महीने में तुम सारी वीडियोस वापस से नहीं देखोगे, यू जस्ट हैव टू रिवाइज योर नोट्स. नोट्स कैसे बनाने, क्या बनाने, कितने बनाने, वो सब मैं क्लास में फर्स्ट सेशन में कवर करूंगा. ओके, नोट्स को कैसे हर वीक रिवाइज करना है और क्यों जरूरी है, वो सब चीजें हम डिस्कस करेंगे. अभी प्रोसेस ऐसा रहेगा कि फॉर एग्जाम्पल वी स्टार्ट विद परसेंटेज टॉपिक ऑफ क्वांट. ये टॉपिक हुआ अच्छा खासा, 2-3 क्लास में ये पूरा टॉपिक कवर होगा. 2-2 घंटे की क्लासेस होगी, 5-6 घंटे लगा के हम एक टॉपिक पूरा कवर करेंगे. वंस अ टॉपिक इज डन, यू विल बी शेयर्ड एन असाइनमेंट ऑफ दैट पर्टिकुलर टॉपिक, जिसमें 70-80-90 क्वेश्चंस होंगे. सो आई थिंक स्टूडेंट्स वर आस्किंग कि सर क्वेश्चंस कहां से करना है बुक के अलावा. ये क्वेश्चंस तुमको असाइनमेंट्स की फॉर्म में मिल जाएंगे क्लास में. यू हैव टू मेक श्योर एक डेडलाइन मिलेगी कि यार अगले 4 दिन, अगले 1 हफ्ते में तुमको असाइनमेंट क्लोज करना है, ताकि फिर डाउट डिस्कशन होगा. यू हैव टू सॉल्व असाइनमेंट्स ऑन टाइम एंड देन डाउट्स विल बी डिस्कस इन द क्लास. कोई असाइनमेंट टाइम पे नहीं किया अटेम्प्ट तो भाई तुम्हारा लॉस होगा, क्योंकि फिर टॉपिक वापस से लेना में बहुत टाइम लग जाएगा हमको. ओके, सो मेक श्योर यू अटेम्प्ट असाइनमेंट्स ऑन टाइम. ये तो हो गया फर्स्ट, ठीक है. सो दिस इज व्हाट विल हैपन फॉर एटलीस्ट 4 मंथ्स, 4 महीने यही चीज चलेगी. एक बार बैच विल बी ओवर बाय अप्रैल, ठीक है. बट बैच खत्म होने के बाद क्या है, इज इट कि तुम अपने रास्ते हैं, हम हमारे रास्ते हैं, तुम खुद से पढ़ो, हम नए बैच पे फोकस करेंगे? एब्सोल्युटली नॉट. सेकंड थिंग दैट विल बी गिवन टू यू विल बी रेमेडियल सेशंस. बिकॉज सी ऐसा हो सकता है कि आफ्टर अ लाइव क्लास सम ऑफ द टॉपिक गेट वीकर. सर मुझे डिसऑनेस्ट मर्चेंट्स टाइप के जो प्रॉब्लम्स होते हैं प्रॉफिट एंड लॉस में, वो मुझे समझ में नहीं आया. राइट, यू हैव टू कम ऑलवेज टू मी, सर मुझे इस टॉपिक के ये चीजें समझ में नहीं आई. एंड हेंस कोर्स खत्म के बाद सेकंड चांस होगा अगले जो 2 महीने चलेगा, रेमेडियल सेशन, जिसमें तुमको बेसिकली पूरे कोर्स के क्वांट, एलआरडीए एंड वर्बल के वापस से तुमको वीडियो सेशन मिलेंगे. बट ये तुमको रिकॉर्डेड वीडियो सेशन मिलेंगे, ये लाइव नहीं होगा. ये तुमको रिकॉर्डेड वीडियो सेशन मिलेगा विद डिफरेंट कॉन्टेंट. जो तुमने क्लास में क्वेश्चन किए वो तो किए ही है. इसमें हमारा फोकस होगा कि यार एक बार तुम्हारा बेसिक मीडियम लेवल सबका सेट हो गया, तो अब तुम एडवांस्ड क्वेश्चंस कैसे करते हो, अब हाउ डू यू सॉल्व क्वेश्चंस फास्टर. इस फोकस से ये वाले रेमेडियल सेशंस तुमको मिलेंगे, ठीक है, सारे सारे सिलेबस के हर टॉपिक्स के. तो अगले 2 महीने तुमको स्पेंड करके ये सारे रेमेडियल सेशंस करने. ऑफकोर्स तुमको डाउट है, सो यू कैन ऑलवेज गिव मी कॉल एंड हम डिस्कस कर सकते हैं, बट ये सेकंड चीज होगी. थर्ड थिंग होगी एडवांस्ड वर्कशॉप्स जो मैं लूंगा. ये वो वर्कशॉप है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ, जो लंबे लंबे घंटे चलती है. तुम इसका फीडबैक दे सकते हो, इट हैज बीन एस्टोनिशिंग. मतलब ऑलमोस्ट 100 बच्चों की सीट फुल रहती है. तो एडवांस वर्कशॉप वो वर्कशॉप होगी जो मैं वीकेंड्स पे लूंगा. वीकेंड्स में हम इसका मेजर ऑब्जेक्टिव है कि क्वेश्चंस को हमको 40 सेकंड्स में करना है. एंड इसमें फोकस विल बी प्राइमरीली ऑन क्वांट का अरिथमेटिक एंड एलजेब्रा, क्योंकि 75-80% क्वेश्चंस डायरेक्टली कम फ्रॉम अरिथमेटिक एंड एलजेब्रा. तो अगर इन दो को तुमने बहुत ही फार तरीके से मास्टर कर लिया कि हर क्वेश्चन तुम 40-50 सेकंड्स में कर रहे हो, तुम्हारा 99.5 गिवन है क्वांट. ओके, तो विद दिस ऑब्जेक्टिव ये एडवांस वर्कशॉप होगी. ये भी लंबी चलेगी, मतलब प्रीटी मच सारे ही टॉपिक्स होंगे अरिथमेटिक अलजेब्रा के. दिस विल बी योर थर्ड रिविजन. ऑफकोर्स कंटेंट अलग होगा, लेवल ऑफ क्वेश्चन अगेन हायर होंगे, बट वेज डिफरेंट होंगे. शॉर्टकट्स बताए जाएंगे यहाँ पे कि तुम कैसे शॉर्टकट्स अप्लाई कर सकते हो. ओके, दिस इज थर्ड पार्ट. Fourth part of your preparation will be marathon events, which will start 2 months before CAT. इसमें क्या होगा, अब तुमको कोई लर्निंग की जरूरत नहीं है. आइडियली बाय सेप्टेम्बर सबका सब हो जाना चाहिए, एडवांस्ड बेसिक सब कुछ, मॉक्स में तुम्हारे नंबर आ जाने चाहिए. तो उसके बाद हम मैराथन शुरू करेंगे, विच इज बेसिकली प्रैक्टिस. कैट के 2 महीने पहले यू शुड बी एबल टू प्रैक्टिस ऑल द सेक्शंस. तो इस फॉर्म में सारे ये बेसिकली क्विजेज होते हैं, इवेंट्स होते हैं जो हम लोग कराते हैं टॉपिक वाइज टॉपिक फॉर द एंटायर सिलेबस इन द लास्ट 2 मंथ्स. क्वांट भी होगा, एलआरडीए भी होगा, बीआरसी भी होगा, सो दैट वी आर इन टच और हम कोई भूले तो नहीं है.
ये उस रिविजन के लिए ये मैराथन इवेंट्स होते हैं ओके। इन सबके बीच में ऑफकोर्स पर्सनलाइज मेंटरशिप इसमें इंक्लूडेड होती है, जिसका क्या मतलब होता है दैट यू आर असाइंड अ पर्सनल मेंटर विच इज मी, सो आई विल ऑल्सो बी टीचिंग सम ऑफ द टॉपिक्स बट देन वी विल हैव अदर फैकल्टी मेंबर्स एज वेल हु विल ऑल्सो बी टीचिंग। वोबल के लिए प्रवीणु मैम विल बी टीचिंग, क्वांट एलआरडी के लिए मी, रजत सर, आशीष सर भी दो तीन लोग होंगे, हम सब मिलकर पढ़ाएंगे, बट एडवांस्ड वर्कशॉप सारे मैं ही लूंगा, रेमिडियल सेशंस में मेरे ही सेशंस होंगे, पर्सनलाइज मेंटर मैं ही रहूंगा, विच मीन्स रात में 2 बजे भी तुमको प्रॉब्लम है यू विल डायरेक्टली गिव मी अ कॉल। ऐसा नहीं है कि कोई रैंडम बंदे को मैंने असाइन कर दिया कि यार उससे जाके पूछ लो या उससे कर लो या वो मेंटर है उससे डाउट्स पूछो, एब्सोल्युटली नॉट, आई विल बी योर मेंटर क्योंकि आई फील इस इंडस्ट्री में इस लाइन में मैं इतने साल से हूं कि मुझे पता है, प्लस मैंने रिसेंटली कैट का पेपर दिया सो आई नो कि क्या चीजें होती क्या प्रॉब्लम्स फेस होती है, हेंस तुम्हारा डायरेक्टली मेंटर में आऊंगा एंड हेंस मेरे से कभी तुम लोग डांट भी खाओगे अगर इफ यू आर नॉट रियली परफॉर्मिंग वेल ओके। सो दिस इज इट, कभी भी कर सकते हो मुझसे बात, यू जस्ट हैव टू टेक्स्ट मी, अपॉइंटमेंट बुक करना है टाइम का एंड देन वी विल डिस्कस ऑन दैट कॉल। ऑफ कोर्स टाइम पे तुमको रहना पड़ेगा बिकॉज आई यूजुअली प्लान माय नेक्स्ट 7 डेज इन एडवांस, तो मुझे अभी पता है कि मुझे 6 दिन बाद क्या करना है, मेरा शेड्यूल यूजुअली पैक्ड होता है, सो आई प्लान माय नेक्स्ट 7 डेज इन एडवांस। सो ऑफ कोर्स पहले से मुझे बता देना इफ यू हैव टू स्पीक टू मी ओके। बीच बीच में इन बिटवीन द क्लासेस मॉक्स के एनालिसिस हम लोग ले लेंगे, ये मॉक्स के एनालिसिस भी मैं ही लेता हूँ, तो मॉक्स कब लेने हैं, कैसे लेने हैं, तुम्हारा टाइम टेबल क्या होना चाहिए, तुमको कब उठना है, तुमको कब खाना है, तुमको कब पढ़ना है, वो सारा शेड्यूल तुमको मिल जाएगा मेरे जब हम कॉल पे डिस्कस करेंगे, देन आई विल मेक योर शेड्यूल कि दिस इज हाउ यू हैव टू वर्क ओके। और मॉक्स का जो जो एनालिसिस होगा वो हम लोग वी विल टेक इट समवेयर इन द मंथ ऑफ जुलाई ऑगस्ट, तब तक तुमने डिसेंट नंबर ऑफ मॉक्स दे दिए होंगे तो तब ये मॉक्स का एनालिसिस शुरू होगा राइट। सो दिस गिव्स यू द एंटायर प्लान कि राइट फ्रॉम दिसंबर टिल नवंबर तुम्हारा क्या ट्रेजेक्टरी। अब एटलीस्ट तुमको क्लियर होना चाहिए कि इट्स नॉट अ थ्री मंथ फोर मंथ का कोर्स नहीं है, ये चलेगा टिल नवंबर, तो पूरा 1 साल का ये पूरा पैकेज है राइट। विद दिस आई विल जस्ट शेयर सम ऑफ द डिटेल्स अबाउट द बैच। सेशंस मैं बता चुका हूँ जूम पे होंगे, सेशंस की रिकॉर्डिंग्स भी मिलेगी इफ इनकेस नाइट शिफ्ट है या कभी सेशन मिस कर दिया, उसी दिन रिकॉर्डिंग्स अवेलेबल हो जाती है, यू विल बी एबल टू सी, यूट्यूब पे प्राइवेटली तुम्हारे साथ शेयर हो जाती है, तुम उसको फास्ट फॉरवर्ड करके सेशंस देख सकते हो ओके। टाइमिंग्स में बता चुका हूँ, इवन इफ यू आर वर्किंग टाइमिंग्स इस तरीके से कि सेशंस रात में होते हैं इन द नाइट आवर्स अराउंड 9 PM ऑनवर्ड्स, तो यू विल बी एबल टू मैनेज इट। असाइनमेंट्स में ऑलरेडी बता चुका हूँ, हर टॉपिक के बाद असाइनमेंट मिलेगा। कोर्स ड्यूरेशन में बता चुका हूँ, 4 महीने में प्रॉपर लाइव सेशंस वाला कोर्स है, उसके बाद एडवांस्ड वर्कशॉप्स और वो बाकी सारी चीजें कवर्ड है राइट। बाकी डिटेल्स फैकल्टी सब लोग MBA फैकल्टी ही है जिन्होंने खुद ने MBA का रखा है ताकि दे कैन कनेक्ट वेल विद यू ओके। एडवांस्ड वर्कशॉप्स मैं बता चुका हूँ विद स्टार्ट वंस योर कोर्स गेट्स ओवर। डाउट क्लासेस मैं बता चुका हूँ, असाइनमेंट्स की डाउट क्लासेस भी लगेगी ठीक है। पीयर ग्रुप का इंपॉर्टेंस VRC में बहुत ज्यादा है एंड देन हम लोग VRC में एक छोटे छोटे ग्रुप्स बन जाते हैं 4-5 लोगों के जहाँ पे हम लोग RCS डिस्कस करते हैं ओके। रिविजन इवेंट्स इज द मैराथन इवेंट दैट आई हैव ऑलरेडी स्पोकन। पर्सनलाइज परफॉर्मेंस ट्रैकर आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, जब हम पर्सनली फोन पे बात करेंगे तब हम ट्रैकर बनाएंगे कि हमको क्या कब करना है ओके। फुल टाइम सपोर्ट एज आई ऑलरेडी सेड दैट आई विल बी योर मेंटर ओके। सर डू वी हैव टेलीग्राम एंड व्हाट्सएप ग्रुप्स? वी हैव व्हाट्सएप ग्रुप्स। सो बेसिकली बैच स्टूडेंट्स का तो सेपरेट रहता है व्हाट्सएप ग्रुप्स, ओपन ग्रुप ऑलरेडी है अवेलेबल, तो मुझे पिंग कर लो ऑन माई नंबर, आई कैन एड यू देयर ओके। दिस इज द डिटेल। बैच कब शुरू हो रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन। बैच दिसंबर के 2nd week से स्टार्ट हो रहा है। आई एम स्ट्रॉन्गली अर्जिंग यू डू नॉट वेट जनवरी फरवरी मार्च तक, स्टार्ट अर्ली सो दैट यू हैव इनफ टाइम टू प्लान योर थिंग्स एंड यू डोंट हैव टू हरी ओके। और तुमको ऑफकोर्स पीयर से थोड़ा सा एज मिल जाएगा कि यू स्टार्टिंग अर्ली ओके। अभी नेक्स्ट थिंग है सर एनरोल कैसे करना है, क्या करना है, वेबसाइट पे जाओगे वहां पे कोर्सेज का सेक्शन है, कोर्सेज में तुमको कैट 2020 का कोर्स मिल जाएगा, बेसिक से स्टार्ट होगा एडवांस तक चलेगा विद पर्सनलाइज मेंटरशिप इंक्लूडेड ओके। दिस कोर्स एक्चुअली कॉस्ट ₹19,000 इंक्लूसिव ऑफ GST, दैट्स इट। तो मैंने जैसे बताया था 20,000 से ज्यादा का कोर्सेज का कोई सेंस नहीं रहता, बाकी लोग लेते हैं 40-50, बट आई डोंट थिंक उतना वर्थ है उतना इन्वेस्टमेंट करना। इस ये कोर्स है जिसमें तुमको बाकी सारी चीजें मिल जाएगी, इट्स एन ईयर लॉन्ग कोर्स। बाकी जगह मैं ये भी बता दूं, अगर तुम कहीं और भी ज्वाइन करो ये देख लेना कि भाई पढ़ाएगा कौन। यूजुअली ये लोग इंटर्न्स हायर करते हैं और उनसे पढ़वाते हैं। यूजुअली कुछ कोचिंग्स ऐसी भी होती है जो पढ़ाने के फॉर्म में सिर्फ फेसबुक इवेंट्स हो जाती है, कुछ लाइव नहीं होता, तो ये सारी या कुछ सिर्फ रिकॉर्डिंग्स दे देंगे तुमको, तो ये सब थोड़ा चेक कर लेना, ये सारी चीजें होती है। स्टूडेंट्स रिग्रेट मोस्टली, मेरे पास अप्रैल मई में स्टूडेंट्स आते हैं सर अब मुझे बैच ज्वाइन करना है, मैं ऑलरेडी 20,000, 25,000, 40,000 इन्वेस्ट कर चुका हूँ, अब मेरे को ज्वाइन करना है, देन दे डोंट हैव एन ऑप्शन, इनको ज्वाइन करना ही पड़ता है वापस से, तो इन चीजों का ध्यान कर लेना। इसके अलावा और क्या मॉड्यूल्स है मैं वो भी बता देता हूँ। सो फॉर एग्जाम्पल इफ यू आर समवन की यार सर मेरे को फुल कोर्स तो नहीं लगाना है, मुझे लगता है कि मेरा वर्बल बहुत स्ट्रॉन्ग है, मेरा क्वांट बहुत स्ट्रॉन्ग है, मुझे सिर्फ एक पर्टिकुलर सेक्शन के लिए ज्वाइन करना है, यस
वो ऑप्शन तुम्हारे पास है, बिकॉज मैं भी नहीं चाहता कि हम दोनों टाइम वेस्ट करें पूरे कोर्स में अगर तुमको पूरे कोर्स की जरूरत नहीं तो। अगर तुमको सिर्फ एक सेक्शन का लगाना है तुमको लगा सकते हो, सिर्फ क्वांट का अवेलेबल है, सिर्फ एलआरडी अवेलेबल है, सिर्फ वीआरसी अवेलेबल है, इसकी डिटेल्स प्राइसिंग वेबसाइट पे अवेलेबल है। इफ यू आर समवन सर मुझे तो सेल्फ प्रिपरेशन करनी है, मेरा लेवल अच्छा है, मैं लास्ट ईयर अच्छा परसेंटाइल ले आया था, मुझे पता है कि क्या करना है कैसे करना है, आई जस्ट नीड अ मेंटोर सो दैट वो कॉन्स्टेंट पुश हो, आप जो वर्कशॉप्स लो उसमें मैं एडेड हूँ, मेरे को कभी भी दिक्कत है आई कैन गिव यू कॉल। ये कोर्स मैंने लास्ट ईयर भी लॉन्च किया था, अभी आई हैड अराउंड 50-55 स्टूडेंट्स ओनली इन दिस पर्टिकुलर मॉड्यूल। तो एक सिर्फ पर्सनलाइज मेंटोरशिप का भी कोर्स है, बट इसमें मैं कंटेंट नहीं दूंगा, इसमें मैं क्लासेस का एक्सेस नहीं दूंगा, इसमें भी ये बेसिकली सिर्फ पर्सनलाइज मेंटोरशिप होगी दैट आई विल बी योर मेंटर थ्रू फॉर द एंटायर ईयर। तुमको चाहिए सर, मेरे को लाइव नहीं चाहिए, मेरे को तो आप कंटेंट दे दो, मैं मतलब खुद से पढ़ लूंगा। तो ये है सेल्फ स्टडी कोर्स जिसमें जो मैं वो रेमेडियल सेशंस की बात कर रहा था वो तुम्हारे यूट्यूब पे शेयर हो जाती है एंड यू गेट एक्सेस टू इट, यू कैन वॉच इट। बट देन इसमें ये नहीं कि मेंटोरशिप है या कोई दिक्कत है तो तुम बात कर लो, वो सब इसमें अवेलेबल नहीं हो पाएगा, इट्स ओनली सेल्फ स्टडी कोर्स। ओके, सिमिलरली जिसको सिर्फ मेरी एडवांस वर्कशॉप चाहिए, मेंटोरशिप नहीं चाहिए, पूरा कोर्स नहीं चाहिए, बाकी सब खुद से करना है, वो वाला मॉड्यूल भी अवेलेबल। तो ये सारे कस्टमाइजेशन ऑलरेडी अवेलेबल है, बिकॉज वी अंडरस्टैंड अगर किसी को पूरे कोर्स की जरूरत नहीं है देन यू कैन चेक आउट दीज वेरिएंट्स एज वेल। ओके, सो दीज आर जस्ट सम ऑफ द फीडबैक फ्रॉम लास्ट ईयर। तुम देख सकते हो यहाँ पे कुछ बैच वन के स्टूडेंट्स है, कुछ बैच टू के है, कुछ बैच थ्री के है, एंड दिस विल गिव यू सम आइडिया ऑफ व्हाट स्टूडेंट्स हैव टू सी। ओके, ऑफ कोर्स टॉक टू देम, दिव्या, अंकुर, नंदिनी, सृष्टि, शांतिका, मयूर, आयुष, लाइक हम लोग का मेन कैसा है कि हम लोग दो साल पहले भी जो स्टूडेंट्स थे उनके साथ अभी भी टच में है, बिकॉज दिस लाइक एंड टू एंड एमबीए जर्नी की यार, एमबीए के बाद भी प्लेसमेंट्स होता है, जीडीपीआई होता है, तो उसमें यू जस्ट स्टे इन टच। ओके, एंड अगेन सम ऑफ द बैच स्टूडेंट्स, आई एम बैंगलोर, कैलकटा, अहमदाबाद, बैंगलोर, कोईको, इंदौर, कैलकटा, अहमदाबाद, दिस सुप्रिया, शी वॉज अ बैच टू स्टूडेंट लास्ट ईयर, BLIKFMS, and she is currently at IIM Bangalore, and she has cracked, unka bhi internship hua, she is going to one of the top consulting companies. Okay, so again some of the names of previous year students, what they have to say. Agar tumko demo classes dekhna hai to maine already bata chuka hu, YouTube channel pe jaake you can access all of our sessions, wo already available hai for your reference, and that's pretty much. Now I'm open to any question that you guys have. Theek hai, fair, any question about this or any question beyond, feel free to ask right now. So can we get support for OMETs like ZAT, IFT also along with CAT, Dipanjan to answer this question? See, CAT ka syllabus is, agar CAT tumne acche se prepare kiya hai, 85-90% tumhara syllabus khatam ho jayega for ZAT IFT as well. Iska level koi zyada nahi hai. The only difference that happens in ZAT and IFT, IFT mein GK bas alag hota hai, ZAT mein decision making ka section is different. Precisely. To see, quant mein jo topics different hote hain, LRDA mein jo topics different hote hain, like blood relation, binary logic, jo CAT mein relevant nahi hai but OMETs mein aate, wo sare tumko LRDA ke OMET sections class mein karwa dete hain, okay? GK is something jo hum log anyways free mein hi last ke 2-3 mahine, matlab I think last CAT ke baad एक जो एक महीना मिलता है उसके लिए जीके और डिसीजन मेकिंग काफी होती है। डिसीजन मेकिंग का मैं एक सेपरेट कोर्स देता हूँ जो आई थिंक आई विल लॉन्च बाय टुमारो आल्सो, बट ये बहुत ही इकोनॉमिकल कोर्स होता है, 500-1000 रुपीज का, वो सेपरेट होता है जो हम बाद में करवा देते हैं। आइडियली मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स लास्ट 10 साल के पेपर्स अवेलेबल होते हैं, वो तुमने अगर ढंग से कर लिया तो डिसीजन मेकिंग शुड बी सॉर्टेड, उसके बियॉन्ड तुमको कोई जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। जीके का सपोर्ट मिल जाता है प्रेप जोन से, लास्ट में हम लोग कुछ इवेंट्स कराते हैं उतना काफी होता है, उसके बियॉन्ड जीके का इतना मेजर कट ऑफ नहीं होता है। 3-4 नंबर भी अगर तुम ले आओगे 15 में से, सो यू विल बी एबल टू क्लियर योर कट ऑफ स्कोर, और उतना ही चाहिए होता है जीके में। ओके, फेयर, शौर्य सर, व्हाट मटेरियल टू रेफर स्पेशली फॉर समवन हु इज वीक इन क्वांट्स, विल कोचिंग मटेरियल फ्रॉम वन इंस्टीट्यूट से टाइम CLIMS सफाइस? ओके शौर्य, सी आई थिंक मैंने पूरे सेशन में बोला कि टाइम IIMS CL का जो कंटेंट है, जो मतलब मेरे पास भी पड़ा है, तुमको अगर कंटेंट चाहिए तो मुझसे भी ले सकते हो, मैंने भी कंटेंट रेफर किया है। तो आई विल से सी कंटेंट के लिए, मतलब आई फील एटलीस्ट बेसिक्स के लिए तो यस इट्स गुड, प्रीटी मच वो सबका तुमको बेसिक्स बता देगा, बट अगर तुमको थोड़ा सा एडवांस लेवल पे जाके चीजें करनी है, या शॉर्टर की जल्दी कैसे करूंगा, मॉक्स में अच्छा स्कोर लाना है, या टारगेट अगर तुम्हारा अच्छा परसेंटाइल है 97-98, तो उसके लिए शायद जो ऑफलाइन मटेरियल होता है दैट डज नॉट सफाइस। सेम इज द केस विद लाइक एनी बुक, देयर इज नो बुक व्हिच विल सफाइस फॉर इट, एंड हेंस कुछ कोचिंग की नीड पड़ती है। तुम इनसे शुरू कर सकते हो डेफिनेटली, कोई मॉक देके देख लो, बट देन यूजुअली मैंने देखा है दीज बुक्स डू नॉट सफाइस। इसमें बेसिक्स रहता है वो तुमको मिलेगा, बट आगे की जो चीजें होती है शॉर्टकट्स वो इसमें अवेलेबल नहीं होती।
Yatendra sir should be given daily 30 minutes for GK preparation from now onwards. Yatendra, I don't think it's needed. डेली न्यूज पेपर पढ़ लो, इकोनॉमिक टाइम्स हो गया या द मिंट हो गया, स्टार्ट रीडिंग न्यूज पेपर, दैट इज एनफ. उससे तुम्हारा वीआरसी भी हेल्प होगा और उससे तुम्हारा जीके का भी नॉलेज मिलेगा. इसके बियॉन्ड कोई जरूरत नहीं है. 30-40 मिनट्स का डेली शेड्यूल इज गुड एनफ टू रीड आर्टिकल्स. ओके फेयर. कोयना, यू हैड सम क्वेश्चंस व्हिच यू टेक्स्टेड मी, आर दोज आंसर्ड नाउ? Sir, I appeared for CAT 2021, but I did not do well. How should I start preparing for CAT 2022? Shreya, मैंने पूरा trajectory cover किया, right? कि शुरू के चार महीने क्या करने हैं, फिर क्या करना है. And because तुमने पहले CAT दे लिया, तो तुमको पता होगा कि क्या mistakes करी है, उसको कैसे improve करना है. Focus more on advanced चीजें. Focus more on those shortcuts कि तुम questions को कैसे unconventional method से solve कर सकते हो. CAT 2021 में क्या mistakes करी है, उसको retrospect करके करो. अगर तुमको मेंटोरशिप वाला चाहिए कि इफ यू वांट मी टू मेंटर यू थ्रू आउट द ईयर, वो भी मैंने बोल दिया, ऑलरेडी अवेलेबल है, राइट? बाकी मैंने पूरा जर्नी, वेदर यू डू इट सेल्फ और थ्रू प्रेपजोन, आई हैव शेयर द एंटायर जर्नी. मॉक्स के लिए आई विल स्ट्रांगली सजेस्ट यतेंद्र, आई थिंक आईएमएस टाइम के मॉक्स अच्छे होते हैं. ओके क्यों? रीजन बीइंग ऑलमोस्ट 9,000 to 10,000 स्टूडेंट्स टेक इट. सो वॉट एवर बी द लेवल ऑफ मॉक्स, अगर ईजी है तो भी तुमको तुम्हारा रिलेटिव स्कोर पता चल जाता है कि व्हाट इज योर परसेंटाइल. अगर मॉक टफ है तो भी तुमको पता चल जाएगा कि व्हाट इज योर परसेंटाइल. सो आईएमएस टाइम के अच्छे हैं. यूजुअली स्टूडेंट्स दो मॉक सीरीज लगाते हैं. आईएमएस टाइम इज डिसेंट इन माय ओपिनियन. ओके गुड. कोयना, एनीवन हैज एनी अदर क्वेश्चंस कि क्या करना है बैच के बारे में और बियॉन्ड इट, प्लीज आस्क मी राइट नाउ. So daily articles from Aeon, is this way forward with VRC? Dipanjan, मैंने बताया था, no. सिर्फ आर्टिकल पढ़ने से नहीं होगा. दिस इज द स्टार्टिंग लेग, ठीक है? ये आर्टिकल्स आई थिंक मैंने तुमको बताए भी थे कि दिस इज द स्टार्टिंग पॉइंट, बट दिस विल नॉट सफाइस. सिर्फ आर्टिकल पढ़ने से VRC इंप्रूव नहीं होगा. एंड दिस आई एम नॉट जस्ट सेइंग, आई हैव एक्सपीरियंस्ड इट विद अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स. यू कैन ट्राई इट. आर्टिकल्स पढ़ोगे समझ में आने लगेगा जल्दी, तुम्हारी रीडिंग स्पीड बढ़ेगी, बट क्या तुम सही समझ रहे हो क्या तुम सही नहीं समझ रहे हो, उसके लिए तुमको डिस्कशंस की नीड होगी. उसके लिए यू विल नीड अ गुड पीयर ग्रुप जहां तुम डिस्कस कर पाओ चीजें हु आर रियली गुड. और यतेंद्र, 2-3 घंटे तो तुम्हारी टोटल पढ़ाई का टाइम होना चाहिए कि 3-4 घंटे तुम डेली कंसिस्टेंटली पढ़ाई कर लो. ओके, हाउ मेनी आवर्स ऑफ रीडिंग? आई थिंक 40 मिनट्स ऑफ रीडिंग इज लाइक गुड इनफ. 30-40 मिनट्स ऑफ डेली रीडिंग शुड बी गुड इनफ. श्योरली इट कैन हेल्प यू इन इंक्रीजिंग योर रीडिंग स्पीड. सी कैट में क्या होता है, यू मस्ट इंजॉय द इंटायर करिकुलम, राइट? जो सब्जेक्ट्स होते हैं क्वांट, एलआरडी एंड बीआरसी, यू हैव टू इंजॉय दोस सब्जेक्ट्स, राइट? यू हैव टू बी इन लव विद इट. द मोमेंट यू स्टार्ट लविंग रीडिंग आर्टिकल्स, यू विल बी प्रीटी मच सॉर्टेड विद बीआरसी. द मोमेंट यू विल स्टार्ट लविंग सॉल्विंग क्वांट और मैथ्स क्वेश्चंस, यू विल बी प्रीटी मच सॉर्टेड विद क्वांट एंड एलआरडी. हेंस रीडिंग नॉवेल्स इज अनदर वन वे. इफ यू कैन डेवलप इट एज योर हॉबी, इट्स गुड. एल्स इवन रीडिंग न्यूज़पेपर्स आर लाइक इक्वली ग्रेट. ओके सर, व्हेन डज बैच टू बिगिंस? श्रेया, बैच टू बिगिंस इन द मंथ ऑफ अप्रैल वंस बैच वन इज ओवर. सो एज आई सेड, हम लोग एक टाइम पे एक ही बैच पे फोकस करते हैं. एक एडवांटेज होती है बैच वन वालों बच्चों को कि बैच वन स्टूडेंट्स, अगर तुम्हारा कोई टॉपिक वीक रह गया, देन वी अलाउ यू टू ऑल्सो अटेंड बैच टू की क्लासेस, क्योंकि क्लासेस सारे बैचेस के सिमिलर ही होते हैं. तो बैच वन का ये फायदा होता है कि यार अगर कोई क्लासेस तुम अटेंड नहीं कर पा रहे हो तो तुम बैच टू भी ज्वाइन कर पाओगे. प्राइस तो एनीवे सेम है, सो वाई टू वेट टिल बैच टू टू बिगिन. बट या द आंसर इज इट स्टार्ट्स इन अप्रैल. एक टाइम पे हम एक ही बैच रन करते हैं अगेन, क्योंकि पर्सनलाइज अटेंशन का पॉइंट रहता है. सर, विच स्ट्रीम हैज लोवेस्ट कट ऑफ इन नॉन इंजीनियरिंग फील्ड? यतेंद्र, आर्ट्स आई वुड से, आर्ट्स, बीएससी, एमएससी, सबको डाइवर्सिटी पॉइंट्स फिर एक ही होते हैं. फिर ऐसा नहीं होता है कि आर्ट्स का अलग हो या कॉमर्स का अलग हो, डाइवर्सिटी पॉइंट्स उनको सिमिलर ही मिलते हैं, ठीक है? बट आर्ट्स को थोड़ा सा एडवांटेज मिलता है. ओके ओके गाइस, आई विल बी हियर फॉर नेक्स्ट वन मिनट. इट्स बीन अ लॉन्ग सेशन एंड एब्सोल्युटली ग्रेट इंटरेक्टिंग विद ऑल ऑफ यू. आई होप टू सी सम ऑफ यू इन द बैचेस बिगनिंग फ्रॉम सेकेंड वीक. ओके, आई एम फील फ्री टू पिंग मी. मैंने अपना नंबर ऑलरेडी नीचे शेयर कर रखा है, 8112-6977-00, दैट्स माई नंबर. Feel free to ping me for any other help that you need for your career, MBA preparation, personal issues, anything that you need, just give me a call. Okay.
Great. All the best. Enjoy your Saturday evening and I'll see you soon. Bye-bye. Okay. Yatendra, please text me on my number and I'll share the link with you. Okay. Great. Bye-bye. Sarah, how many days a week? Classes will happen around 5 to 6 days in a week. Okay. Schedule mil jayega tumko. The moment you join the batch, you will be shared the entire schedule for the entire week. Great. Bye-bye. See you. And have a good night.